بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور صدق الله العلي العظيم अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। अल्लाह की तस्बीह की है हर उस चीज़ ने जो ज़मीन और आसमानों में है, और वही ज़बरदस्त और दाना है। ज़मीन और आसमानों की सल्तनत का मालिक वही है, ज़िंदगी बख्शता है और मौत देता है, और हर चीज़ पर कुदरत रखता है। वही अव्वल भी है और आखिर भी, और ज़ाहिर भी है और मख्फी भी, और वो हर चीज़ का इल्म रखता है। वही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया और फिर अर्श पर जलवा फरमा हुआ। उसकी इल्म में है जो कुछ ज़मीन में जाता है और जो कुछ उससे निकलता है, और जो कुछ आसमान से उतरता है और जो कुछ उसमें चढ़ता है। वो तुम्हारे साथ है जहाँ भी तुम हो, जो काम भी तुम करते हो उसे वो देख रहा है। वही ज़मीन और आसमानों की बादशाही का मालिक है, और तमाम मामलात फैसले के लिए उसी की तरफ रुजू किए जाते हैं। वही रात को दिन में और दिन को रात में दाखिल करता है, और दिलों के छुपे हुए राज तक जानता है। अस्सलामु अलैकुम। जज़ाकअल्लाह बिरादर नवाज़ साहब।
अब मैं मौलाना मोहतरम नईमुद्दीन इस्लाही साहब से गुजारिश करता हूँ कि डायस पर तशरीफ लाएं। मैं अमीर हलका मोहतरम डॉक्टर बिलगामी मोहम्मद साद साहब से गुजारिश करता हूँ। ये आप जो है ना वो हम फिर पढ़वाएंगे, तो यहाँ बैठे तो ज़्यादा मुनासिब है। उसी को आयात के तर्जमा बार बार करना पड़ेगा आपको। यहीं रहिए, ठीक है, यहीं रहिए, तर्जमा उसको। और अलबत्त डॉक्टर साहब को भी एक चेयर लगाइए। डॉक्टर साहब को भी जो الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد بزرگو دوستو بھائیو اور بہنو مجھے بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ ایک عرصہ کے بعد آپ حضرات سے ملاقات کا شرف حاصل ہو رہا ہے میں بیشتر لوگوں کو پہچان رہا ہوں الحمدللہ نام سے چاہے واقف نہ ہوں بھول گیا ہوں بس بیشتر لوگوں کو پہچان رہا ہوں یہ سورہ حدید کا اجتماعی مطالعہ رکھا گیا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ سورہ حدید مدنی سورہ ہے اور مدنی سورتوں کے ایک سلسلہ سورہ حدید سے شروع ہوا ہے جو سورہ تحریم پر ختم ہوا ہے کل 10 سورتیں ہیں سورہ حدید سورہ مجادلہ سورہ حشر سورہ ممتحنہ سورہ صف سورہ جمعہ سورہ منافقون سورہ تغابن سورہ طلاق سورہ تحریم 10 سورتیں ہیں جو مدنی ہیں ایک سلسلے کی ہیں اس سے پہلے سب مکی صورتیں ہیں آپ دیکھیں گے کہ سورہ قاف سے جو سلسلہ شروع ہوا ہے سورہ واقعہ تک سب مکی صورتیں ہیں اور مکے میں ابتدائی دور کے عموماً نازل ہوئی ہیں اور پھر سورہ تحریم کے بعد دیکھیں گے سب مکی صورتیں ہیں قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ مکی صورتوں کے ساتھ مدنی صورتیں رکھتا ہے مدنی صورتوں کے ساتھ مکی صورتیں رکھتا ہے اس کا اپنا اسلوب ہے اس میں حکمتیں پوشیدہ ہیں تو دیکھیے بنیادی بات جو ہے یاد رکھنے کی ہے کہ یہ 10 صورتیں جو نازل ہوئی ہیں یہ بالعموم غزوہ احد کے بعد نازل ہوئی ہیں اور ان 10 صورتوں میں آپ حضرات تو جانتے ہیں بہرحال سب مطالعہ قرآن کرتے رہتے ہیں درست بھی دیتے رہتے ہیں آپ کو علم ہوگا کہ یہ 10 صورتیں ان میں جو مرکزی مضمون ہے وہ منافقین ہیں منافقین کی جو خرابیاں تھیں وہ زیر بحث آئی ہیں 10 صورتوں میں منافقین کی خرابیاں کیا تھیں آپ لوگ جانتے ہوں گے خرابیاں کیا تھیں ان کی نفاق کی بنیادی وجہ کیا تھی جی ہاں بالکل مال خرچ نہ کرنا ٹھیک ہے مال کی محبت مال کی محبت یہ بنیادی چیز تھی دوسری چیز کیا تھی
अमानत खयानत है, झूठ बोलना है, सब है इसमें। इसमें जिक्र इसका भी है, अमानत में खयानत करते हैं, झूठ बोलते हैं, सब ठीक है। और क्या थी जी? जान से मोहब्बत। दूसरे लफ्ज़ों में माल से मोहब्बत और जान से मोहब्बत। जान और माल की मोहब्बत में गिरफ्तार थे, बुरी तरह गिरफ्तार थे। और जान से मोहब्बत और माल से मोहब्बत ये बुनियादी सबब है जिसकी वजह से बार बार उनको हुक्म दिया जा रहा है कि ईमान लाओ, ईमान। देखेंगे आप या अय्युहल्लज़ीना आमनू का खिताब बार बार है। और ये आप जानते हैं कुरान मजीद में जो या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहता है, इसका एक उसलूब खास है और खुसूसन मदनी सूरतों में। तो आप ये मत समझिए कि सब सब मुखलिस मुसलमान ही है, बल्कि ये 10 सूरतें जो अभी पेश की गई बिलउमूम इनमें मुनाफिकीन है। मुनाफिकीन का जो खिताब कुरान मजीद कहता है उसमें ख़ास एहतमाम रखता है कि उनको बहरहाल कहता है ऐ ईमान वालो, ऐ मुनाफिको नहीं कहता, ऐ वो लोगों जो जिनके दिल ने फैसले नहीं कहता, बल्कि कहता या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमतकूल न मला तफरून। बातें बड़ी सख्त कहता है, लेकिन कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो वो क्यों कहते हो जो करते नहीं। जाहिर है ये उसलूब, ऐ ईमान वालो वो क्यों कहते हो जो करते नहीं, ये मुखलिसिन के लिए नहीं हो सकता। मुखलिसिन ऐसे नहीं थे, ये मुनाफिकीन ही थे, कट्टर किस्म के। तो कुरान मजीद जहाँ या अय्युहल्लज़ीना आमनू खिताब करता है, बसा औकात तो मोमिन मुखलिस होते हैं, इसमें दोहरा नहीं है, और कहीं कहीं ज़ईफ किस्म के होते हैं, और कहीं कहीं पक्के मुनाफिक होते हैं, लेकिन खिताब या अय्युहल्लज़ीना आमनू से करता है। तो यहाँ जगह जगह जो आप देख रहे हैं तो बिलउमूम वो लोग हैं जिनके अंदर निफाक की बीमारी है और मोमिन नहीं है। ज़ुबान से सिर्फ कहते हैं, कमज़ोरी है, हुब्बे दुनिया है, कराहतुल मौत है, ये चीज़ उनके अंदर रच बस गई है। हुब्बे दुनिया कराहतुल मौत का सबब क्या है? ताहा मतीन साहब, देखिए आप जो है माशाल्लाह, ताहा मतीन साहब हमारे बहुत पुराने हैं और मुताला भी माशाल्लाह इनका है। ताहा मतीन साहब, ये मुनाफिकीन की ये कराहतुल मौत हुब्बे दुनिया क्यों पैदा हुई उनके अंदर, एक सवाल है ना, क्यों पैदा हुई ये चीज़ उनके अंदर, क्यों पैदा हो गई? ईमान का दावा है उनको, लेकिन फिर भी दुनिया से मोहब्बत है और मौत से भागते हैं, ये जान नहीं देना चाहते, क्यों ऐसा है? आखिरत, आखिरत पर यकीन है, ठीक है, आखिरत पर यकीन नहीं है, ठीक है, ये चीज़ है, आखिरत पर यकीन नहीं है। और बताइए मुनव्वर साहब, हाँ ठीक है, ठीक सही फरमा, आप बताइए। हाँ, दुनिया प्रस्ती, मफाद प्रस्ती, ठीक है, दुनिया प्रस्ती मफाद, सब चीज़ें सही हैं जो आप बता रहे हैं, ऐसा नहीं है, गलत, बिल्कुल सही है। रसूल पर ईमान नहीं है, ये भी ठीक है, रसूल पर ईमान नहीं है, ठीक है। ये इसमें एक चीज़ और शामिल कर दिए ताहा मतीन साहब इन बातों में जो आपने बताया, ये शामिल कर लीजिए, अल्लाह पर ईमान नहीं है। अल्लाह पर ईमान दावा है उनका, अल्लाह पर ईमान नहीं का मतलब अल्लाह की ज़ात पर ईमान, लेकिन उसकी सिफात पर ईमान नहीं है। अल्लाह की ज़ात और उसकी सिफात दोनों है ना, अल्लाह की ज़ात पर तो ईमान रखते होंगे लेकिन अल्लाह की सिफात पर ईमान नहीं है। इसी बुनियाद पर आप देखते हैं कि इन सूरतों में अल्लाह ताला के सिफात पर खूब बहस की गई है, खूब बहस, अल्लाह की सिफात आई है। अल्लाह की सिफात कितनी है पूरे कुरान मजीद में आप देखेंगे फैली हुई है। मुनव्वर साहब, कितनी सिफात अल्लाह ताला की है लोग बयान करते हैं?
99 बयान करते हैं, और कोई जरूरी नहीं 99 ही है, नहीं कि जरूरी उससे ज्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है ना, वो कोई वो नहीं है कि 99 सी उससे ज्यादा भी हो सकती है, उससे कम भी हो सकती है, कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन अल्लाह की सिफात हैं। तो पूरे कुरान मजीद में आप देखेंगे अल्लाह की सिफात बयान की गई है, लेकिन सबसे ज्यादा अल्लाह की सिफात कहाँ बयान की गई है, सूरह हश्र में देखिए, एक ही जगह है, देखिए कितनी सिफात आ गई। क्यों ऐसा है? उसकी वजह यही है कि ये जो है अल्लाह ताला की ज़ात पर ईमान का दावा रखते हैं, लेकिन उनकी सिफात पर ईमान नहीं रखते। सिफात पर ईमान न रखने की वजह से ये बुनियादी कमजोरियाँ पैदा हुई हैं। अब देखिए आगाज इस सूरह का है, कैसे हो रहा है, सब्बह लिल्लाही मा फी समावाति वल अर्ज़ वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। ये 10 सूरतें हैं, सूरह हदीद से लेकर सूरह तहरीम तक 10 सूरतें हैं। इन 10 सूरतों में 5 सूरतें ऐसी हैं जिनका आगाज सब्बह या युसब्बिह, 5 सूरतें हैं ना, सब्बह लिल्लाही मा फी समावाति, फिर उसके बाद भी आ रही है सब्बह लिल्लाही मा फी समावाति वल अर्ज़, उसके बाद सूरह सफ में भी सब्बह लिल्लाही मा फी समावाति वल अर्ज़, 3 सूरतें हो गई है ना। फिर 2 सूरतें युसब्बिह से हैं, सूरह जुमा और सूरह तगाबन, 2 सूरतें, तो 5 सूरतें, आधी सूरतें गोया सब्बह युसब्बिह से हैं। अब गौर फरमाइए, अब तर्जुमा पढ़िए तो थोड़ा सा, पहली आयत का सब्बह लिल्लाही, अल्लाह की तस्बीह की है हर उस चीज़ ने जो ज़मीन और आसमानों में है, वल अज़ीज़ और वो चलिए उसका, और वही ज़बरदस्त और दाना है। बस ठीक है, ठीक है, देखिए सब्बह लिल्लाही मा फी समावाति वल अर्ज़, तस्बीह बयान की है उन सारी चीज़ों ने जो ज़मीन में हैं और आसमान में हैं, एक दूसरी चीज़ का वह अज़ीज़, वो अज़ीज़ है, गालिब है और हकीम और दाना, ये 2 सिफात हो गई उसकी। अब मैंने अर्ज़ किया कि ये इसमें इन सूरतों का रुख किधर है, ये तो आपने बता दिया किधर रुख, इन सूरतों में कौन ज़ेरे बहस आए हैं, मुनाफ़िक़ीन हैं, और मुनाफिकीन से गुफ्तगू हो रही, लेकिन तमहीद उठाइए, देखिए ये तमहीद सब्बह लिल्लाही मा फी समावाति वल अर्ज़, तो अब जरा बताइए कैसे जुड़ेगा, ये कैसे जुड़ेगा इनसे, मुनाफिकीन से, तहमतीन साहब कैसे जुड़ेगा, जोड़ना है क्योंकि तमहीद ही गुफ्तगू है, कामल यूं ही नहीं शुरू करता, तमहीद उठाता जगह जगह आप देखेंगे, इब्दा में तमहीद एक उसकी होती है, फिर उसके बाद उसको खोलता चला जाता है, आखिर तक खोल देता है एकदम, पर पहले तमहीद, तमहीदी गुफ्तगू सब्बह लिल्लाह मा फी समावाति वल अर्ज़, तस्बीह बयान की उस चीज़ें जो ज़मीन में है जो आसमान में है, और वो अजीज है हकीम है, ये फिर उसके बाद कुछ और सिफात बयान की है, धीरे धीरे खोलता चला गया है। तो ये तमहीद मुनाफिकीन के सामने इस अंदाज की तमहीद क्यों इख्तियार की गई है, इम्तियाज बेग साहब बोलिए जरा सा, ठीक बिल्कुल सही फरमाया तामतिन साहब, सही है, सही फरमाया इन्होंने तामतिन साहब, ठीक ठीक मुनव्वर साहब, अच्छा आप बोलिए, नाम देखिए आपका भूल रहा हूँ, नूर हसन साहब बोलिए, आपका नाम फखरुद्दीन साहब, माशाल्लाह आप रहे हमारे उसमें भी तरबियती, उसमें तरबियती में रहे हैं आप, है ना, हाँ ठीक बोलिए, तरबियती में ये सूरह नहीं थी कि थी, आपकी तरबियत में कोई और सूरत नहीं होंगी, ठीक चलिए कुछ बोलिए फखरुद्दीन साहब,
अशफाक साहब बोलिए आप। अच्छा ये बताइए, ठीक है हाँ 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 तमाम जो है और जो इस खानदान के हिस्से में है ठीक। और दूसरी बात है तमाम चीजें दवाई देती है अल्लाह ताला हम नफ्स पाक। ठीक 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 बिल्कुल सही फरमाया आपने। ख्वातीन कुछ बयान कर सकती हैं? ख्वातीन देखिए यहाँ की बड़ी बाशूर ख्वातीन हैं यहाँ की, मैं जानता हूँ यहाँ की ख्वातीन भी बाशूर है माशाल्लाह, उनका मुताला रहता है कुरान मजीद का, मैं पहले भी आ चुका हूँ यहाँ। ख्वातीन अगर कुछ बयान करें तो चलिए आप कोई साहब इधर इधर कोई साहब बता बताएं। हाँ बोलिए। हाँ ठीक ठीक है जमीन आसमान के मालिक है, मौत देता है, जिंदगी भी देता है, जाहिर बातें खबर करने वाला है, तो जाहिर और बातिन में जो जिससे बात खबर है अली का सुदूर दिल के मख्फी बात सुदूर वो बातिन है, तो अल्लाह पाक हर चीज से बात होने के बावजूद उसको एक मुस्लिम जो नाम शुमार किया मख्फी का कहता है उसको खिताब किया है ताकि उसके अंदर तो हया शर्म जात के अंदर आ जाए। हाँ ठीक है माशाल्लाह बहुत खूब। देखिए ये चीज़ तो आप जानते हैं ना, मुनाफिकीन के अंदर जो निफाक था ये तो आपने बताया कि हुब्बु दुनिया है, माल की महब्बत जान की महब्बत है, ये तो आपने बताया है ठीक है, बात सही है। दूसरी बात जो है वो ये है कि जो माल की महब्बत और जान की महब्बत में वो गिरफ्तार थे उसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि वो इस्लाम का मुस्तकबिल नहीं देख रहे हैं, समझते हैं कि जो है अगर हम मुखलिसाना साथ दे सकते हैं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, पिट जाएंगे हम, क्योंकि ये ऐसी कुव्वत है जो कामयाब नहीं हो सकती। खुसूसन आप देखेंगे ग़ज़वे उहुद के बाद उनका ये रुझान दरअसल और मजबूत हो गया, क्या कि इसका मुस्तकबिल नहीं है कुछ। मुखलिसाना साथ देने का मतलब ये है कि हमारा कारोबार हमारी, तो ये बड़े कारोबारी लोग हैं आपको मालूम है, मुनाफिकीन बड़े कारोबारी लोग हैं और इनके दोस्त हैं यहूद, ये भी जानते हैं आप यहूदी इनका ताल्लुक है, बहुत ज़बरदस्त इन सूरतों में है, सूरह जुमा में खुसूसन वाज़ह कर दिया है यहूदियों से इनके ताल्लुकात ज़बरदस्त हैं। तो गोया कि इनका एहसास ये भी है कि ये मुसलमान पिट जाएंगे, इनका नामो निशान मिट जाएगा, ये मुट्ठी भर लोग कामयाब नहीं हो सकते और इनके मुकाबले मुश्रिकीन है ताकतवर हैं, बहुत मजबूत है, सारे दियार अरब में इनका मकाम है और ग़ज़व उहुद में कुछ मुसलमान को नुकसान पहुंचा है, बड़े बड़े मुसलमानों के जो सुरमा थे वो मारे गए मालूम है आपको, इस वजह से उनका हौसला और बढ़ गया है कि बस अब ये थोड़ी सी और कर दो फिर इनको
इनको फिर मिठाई डाला जाएगा। ये है असल मकसद, ये वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर उनका निफाक बढ़ गया है, ज़बरदस्त बढ़ गया है गज़व उहद के बाद। इस वजह से 10 सूरतें मुस्तकिल रखी गई हैं उनको समझाने के लिए। अब ये थोड़ा सा पस मंज़र हमने बताया, अब जो है जोड़िए सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज़ वहुवल अज़ीज़ुल हकीम। तुम समझते हो कि मुसलमान मुट्ठी भर है, तुम समझते हो कि मुट्ठी भर क्या करेंगे, तुम समझते हो कि इनके जो मुखालिफ हैं ज़बरदस्त कुव्वत रखते हैं, वो मुनज़्ज़म हैं, मजबूत लोग हैं, और अपनी मजबूती, अपने इस्तेहकाम, अपने कुव्वत, अपने गलबे का करिश्मा दिखा दिया उन्होंने, तो तुम जो है अगर ये समझते हो तुम गलती कर रहे हो, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। मुसलमान कमज़ोर नहीं है, मुसलमान कम नहीं है, मुसलमान की तादाद बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा तादाद है। देखते नहीं, ज़मीन आसमान की सारी चीज़ें उसकी तस्वीर बयान कर रही हैं। क्या मतलब, ज़मीन आसमान सब सब क्या हैं, मोमिन हैं, मोमिन है सब, सब मोमिन हैं, सब मुवाहिद हैं, सब मुखलिस हैं। और जाहिर है जब ज़मीन आसमान सब सब मोमिन हैं, मुवाहिद हैं, तौहीद का लंबरदार हैं, तो ये ज़मीन ये आसमान किसका साथ देंगी, मुनाफिक साथ देंगी, किसका साथ देंगी, जी हक का साथ देंगी। ये ज़मीन भी हक का साथ देगी, आसमान भी हक का साथ देगा। ये ज़मीन आसमान दो चीज़ें तो बयान कर दिया, पूरी कायनात ले लिया, पूरी कायनात क्या है तस्वीर बयान कर रही है, वह पूरी कायनात किसके साथ है, पूरी कायनात किसके साथ है, ये बात है, पूरी कायनात अल्लाह ताला के साथ है। और आप देखिए इसको तो बहुत बयान किया है कुरान मजीद ने, पूरे कुरान मजीद ने, और कहता है कि जरा गौर करो, जमीन ने साथ नहीं दिया आले ईमान का, जमीन ने साथ नहीं दिया क्या आले ईमान का, जमीन शक हो गई है, शक हो गई है, और दुश्मन उसमें समा गए हैं। समंदर ने साथ नहीं दिया, दरियाओं ने साथ नहीं दिया, साथ दिया है जी, गर्क कर दिया है। पहाड़ों ने साथ नहीं दिया, पहाड़ों ने साथ दिया है अहले ईमान का, पना दी ना पहाड़ों ने, पना दी कि नहीं पहाड़ों ने, किसको, किसको, अबे साहब को, असहाबे काफ को पना दिया, और खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहां छुपे थे भाई, निकले वहां कहां छुपे, गरसों में छुपे ना। और अब आप देखिए ये जमीन ये आसमान ये पहाड़ ये दरिया सब के सब तो एक कुव्वत है, देखने में कुव्वत, ये मक्खी और मच्छर क्या हैसियत है, लेकिन देखा मक्खियों ने साथ दिया कि नहीं, मच्छरों ने साथ दिया कि नहीं, ये रिवायत तो है ही है, नमरूद के सिर्फ वो इसराइली रिवायत है, उस पर हम नहीं ज्यादा, लेकिन है रिवायत है, और वो कौम जिस टकराती नहीं रिवायत, इसराइल रिवायत, मच्छरों ने नाकमदम कर दिया, कम से कम बनी इसराइल जो रिवायत है तामतिन सा मेढक की तो है ना, मेढक की है कि नहीं, और वो जो है जो घुन की है, घुन ने नाटका बंद कर दिया कि नहीं फिरौन का उसके लश्कर का। अब देखिए ये मेढक जिधर जा रहे हैं मेढक हैं, दस्तरखान मेढक उछल रहे हैं, उनके स्वभाव मेढक उछल रहे हैं, क्या करेंगे ये बताइए, जब ये आप सोच लीजिए कि अल्लाह ताला ने एक आजमाइश में उनको भेज दिया तो क्या कैफियत रही होगी मेढकों की वजह से। तो ये मेढक और ये जो है क्या नाम है गुंजी सुरसुरियाँ घुन, ये सब मामूली सी मखलूकात है, लेकिन क्या किया नाटका बंद कर दिया उनका। और गारे सौर की बात की, अब वो रिवायत देख के बहुत मजबूत नहीं है कि मकड़ी ने
जाला बुन दिया, रिवायत तो है ही है, लेकिन हम कह रहे हैं वो रिवायत ये कुरान मजीद की तकदीब नहीं बल्कि ये कुरान मजीद उसकी तायद करता है। क्यों तायद करता है? जमीन आसमान सारी चीजें अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही हैं और सब कुछ सब जलील या जो कमजोर तरीन मखलूकात ने साथ दिया है, साथ दिया अभी हमने बताया आपको। तो मकड़ी जाला बुन सकती है और उस पर और एक कबूतर ने अंडा दे दिया, वो जासत मैंने बताया ना कि वो कमजोर रिवायात हैं, तो कम वो उसको छोड़ दीजिए, लेकिन इतनी बात तो समझ में आ रही, मकड़ी ने जाला बुन दिया होगा। और कुरान मजीद कहता है इन्ना अहले बुयूत बैतान कबूत, सबसे कमजोर घर कोई होता तो मकड़ी घर होता है, लेकिन मकड़ी के घर से भी अल्लाह ताला ने काम लिया है। मालूम ये वाह, ये जो तुम समझते हो कि मुसलमान की तादाद क्या है, कम है, मुख्तसर हैं, बेवकत हैं, बेकीमत हैं, माल ज़र भी नहीं इनके पास, तुम्हारा इतनी कुवत नहीं है, इसे ये खामखियाल मुब्तला करो, इसकी इसलाह करो। जमीन आसमान और इनके दरमियान जितनी चीजें हैं सबके सब क्या हैं, तस्बीह बयान कर रही हैं, की हैं और ये सब कर रही हैं, करती रहेंगी हमेशा। तो मतलब इसका ये हुआ, ये सब के सब क्या हैं, मुवहिद हैं, मुस्लिम हैं, मोमिन हैं, और ये सब के सब जो है अहले ईमान के साथ देंगे। अब आप देखिए सूरह आल इमरान भी मदनी सूरह है, उसमें है मुशरिकीन को और यहूद को खिताब, अफ़गैर दीन ले अबगून वलहु असलमा मन फि समावत वलर्स तवअम वकरहम वलिये युजौन वमन यब्तगी गैर इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु। दीन इस्लाम के अलावा कोई दीन चाहता है उसको शर्फ कबूल नहीं बख्शा जा सकता और आखिरत नाकाम रहेंगे। तो ये गोया कि ये पहलू यहूद को भी समझाया गया है और उनके जो चेले हैं यहूद के ये मुनाफिकीन उनको भी समझाया जा रहा है कि देखो पूरी कायनात का मालिक वो है, मैदान जंग में आओ कूदो और तुम जो है अल्लाह ताला तुमको कामयाब करेगा। अब आप देखें इसमें तकवा का भी है, बार बार तकवा के भी बार बार आएगा, और फिर इताते रसूल जो आपने बात की, इताते रसूल, इताते रसूल की बात, जो गज़वे उहुद में अगर कोई कमजोरी हुई है मुसलमानों से हुई है, और क्या इताते रसूल की कमी थी, इताते रसूल की कमी थी जब नुकसान पहुंचा है, वरना अगर इताअत की होती रसूलुल्लाह की इताअत की होती तो फिर वो चीज़ ना आती। तो तुम अपना जायज़ा लो, ये मत समझो कि ये मुसलमानों की मादी कमज़ोरी की वजह से ये सब हुआ है और मादी कमज़ोरी की वजह से ये मुशरिकीन गालिब हो आ जाएंगे बाद में और ये जो है नाकाम नामराद हो जाएंगे, ये सही नहीं है। सब बहिल्लाह माफिस समावती वलर्ज की बात क्या, वह अजीज़ुल हकीम, वो अजीज़ है, अजीज़ माने ज़बरदस्त है, यानी जी कोई नहीं है। अजीज इज्जत से निकला है, इज्जत में तहमतिन साहब, इज्जत माने, अरे आप जानते हैं भाई, आप जानते हैं, बोलिए इज्जत माने, शर्फ ठीक है, इज्जत माने बोलिए, मकाम ठीक है, इज्जत माने मर्तबा बड़ाई हैसियत, मुअज्जिज ठीक ठीक, और बोलिए इज्जत माने, उमरी साहब, उमरी साहब बोलिए, हाँ जी ठीक, माशाल्लाह ठीक, बिल्कुल सही बताया आप लोगों, सब जिन्होंने बताया जाहिर है। अब इज्जत लफ्ज जो है उर्दू में इस्तेमाल होता है, लेकिन आप थोड़ा ये समझिए इज्जत के माने कुव्वत गलबा कहते हैं, कुव्वत गलबा इक्तदार,
इज्जत माने कुव्वत, गलबा, इख्तदार, अजीज माने वो, यानी कुव्वत रखता है। गल इसी जो आप देखें अजीज कहते हैं क्या किया मवाने, जबरदस्त, यानी कुव्वत, गलबा, इख्तदार का मालिक है वो। इख्तदार का मालिक वही है, गलबा उसी के हाथ में है, कुव्वत का सर चश्मा वही है, कोई दूसरा नहीं है। तुम दूसरों को समझ रहे दाद, देखो गोया कि तुम्हारा यकीन नहीं है अल्लाह की सिफत पर। किस सिफत पर है? वो अजीज है। वो अजीज है तो इसका मतलब ये है कि वो गलबा रखता है, कुव्वत का सर चश्मा वही है, पूरी कायनात का मालिक वही है। लिहाजा इस पूरी कायनात में इज्जत तो गलबा उसी को मिलेगा जिसको वो अता करेगा। इसी वजह से आप देखेंगे इसको खोल दिया आगे चलकर, फलिल्लाहिल इज्जतु, सूरह मुनाफिकुन में क्या है, फलिल्लाहिल इज्जतु वली रसूलिही वलिल मोमिनीन। मुनाफिकीन समझते नहीं, लेकिन मुनाफिकीन जानते नहीं बस, फलिल इज्जतु वली रसूलि वली, लेकिन मुनाफिकीन ला यालमून, मुनाफिकीन नहीं जान रहे हैं, इस हकीकत से वाकिफ नहीं है मुनाफिकीन कि इज्जत, गलबा, इकदार का मालिक अल्लाह ताला है, कोई दूसरा नहीं है। और ये चीज इनके जो उस्ताद हैं, इनके उस्ताद कौन थे मनोहर साहब, मुनाफिकीन के उस्ताद कौन, यहूद, यहूद भी नहीं जानते। इस वजह से आप देखते हैं सूरह आल इमरान में यहूदियों के खिताब के, कुल अल्लाहु मालिकल मुल्क, तुतिल मुल्क मन तशा व तंजुल मुल्क मन तशा व तुइज्जु मन तशा वो तो जिल्ल मंतशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर। तुम कुव्वत के मालिक तुम हो, तुम समझते हो तुम मालिक हो, तुम समझते हो कि वो नबी जो आने वाला था हम समझते हैं कि हमारे में आएगा। इसका मतलब ये कि तुम अल्लाह के सिफात पर तुम्हारा भी ईमान नहीं है, तुमने समझा अल्लाह मजबूर है, बनी इसराइल से मोहब्बत उसकी मजबूरी है। अरे वाह, ये क्या समझा, वो मालिक मुल्क है, जिसको चाहे, जिस कौम को चाहे उभारे, जिस कौम को चाहे गिराए। इज्जत की जिद क्या है ये तो आप बता देंगे ताहे मतिन साहब, जिल्लत, ये बात है जिल्लत, जिल्लत माने जिल्लत। देखिए आप समझिए, आपने जो बता रहे हैं गलत नहीं बता रहे हैं, लेकिन ये सब अल्फाज अरबी हैं। जिल्लत माने रुसवाई, आपने बताया गलत नहीं है। हाँ हाँ हाँ, अब उसको जरा और खोलिए तब आसान हो जाएगा जी। कमजोरी, कमजोरी। अब इज्जत के माने जब आ गया कुव्वत, गलबा, इख्तदार, तो जिल्लत के माने क्या होंगे, उसकी जिद। रुसवाई तो मामूली चीज है भाई, रुसवाई नहीं, जिल्लत, पस्ती, महकूमी, गुलामी। जिल्लत माने पस्ती, महकूमी, गुलामी। आपने पढ़ा है ना जुर्बत अलम जिल्ल वल मस्कना, बनी इसराइल के है ना जुर्बत अलम जिल्ल वल मस्कना, क्या माने, उन पर थोप दी गई जिल्लत। जिल्लत माने महकूमी, गुलामी, और क्या थोपी गई, मस्कनत। मस्कनत माने मिस्कीनी, मिस्कीनी माने बेकसी, बेबसी। ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत ठीक है। मस्कत माने ये भी आप अपने उसमें मिला लीजिए, मस्कत वो गुलामी जिसके नतीजे में एहसास गुलामी में खत्म हो जाता है, वो पस्ती, वो गुलामी जिस पर इंसान राजी हो जाए और ये ना समझे कि आजादी कोई चीज है, उसको मस्कत बोलते हैं। जिल्लत पस्ती, मस्कत और ज्यादा पस्ती, वो पस्ती मताए कारवा जाता रहा है, कारवा के दिल से एहसास आता, एहसास गुलामी खत्म हो गया, ये सबसे बड़ा पस्ती, बड़ी सबसे बड़ी पस्ती है। अब ये नहीं कि गुलामी के मुकद्दर मान लिया बस हम हैं गुलाम और उस पर राजी हो गए, राजी पर जुल्म, राजी पर जुल्म, गुलामी और पस्ती पर क्या राजी हो जाना और देखा नहीं कि हम आजाद कौम हैं, आजादी भी कोई चीज है, आजादी एक नेमत है। सब फरामोश कर दिया बनी इसराइल, आप जानते हैं
और ये क्यों पैदा हुई, ये जिल्लत मस्कत क्यों थोप दी गई उन पर। आगे देखिए, इज्जतों ये भी नहीं समझते, इनको उस्ताद भी नहीं समझते थे, या यहूद भी नहीं समझते थे। और जिल्लत पस्ती क्यों थोपी गई, जरूरत जिल्ल मस्काना क्यों, यकफुरून बि आयातिल्लाह वयतलून अंबिया बगैर हक ज़ालिक मा असौ वकानू यातदून, असौ वकानू यातदून, ये नाफरमानी जी। अंबिया का कत्ल, अंबिया का कत्ल, अंबिया के दुश्मनों से भागना, बताइए बनी इसराइल, ये आयत जो आई है सूरह बकरा में, उससे पहले किस चीज का बयान है, जरूरत जिल्ला खाने वाली बात, ठीक है, कह रहे वाहिद, हम एक ही खाने पर, एक ही खाने पर हम सब नहीं कर सकते, हमको ये चाहिए ये चाहिए ये चाहिए, कहा ना असल में खाने के सब, खाने को सब नहीं कर रहे हैं क्या, खाने पर सब, वो उनका जो है तो बजाही लग रहा है कि खाने पर, एक खाने पर हम सब नहीं करेंगे डॉक्टर साहब, वो बजाही लग रहा है। उन्होंने कहा भी लन्नत सुनाता हूँ वाहिद फतना रब का यू खरी नमी माँ तुम बतो लहसुन चाहिए प्याज चाहिए ये चाहिए, गोया कि हमको वो सिर्फ क्या मिल रहा था उनको मन और बगैर भाई रोटी और गोश्त, रोटी गोश्त खाओ जम की बगैर मेहनत मशक्कत को, लेकिन वो क्या कहने लगे, हमको चाहिए क्या, सलाद चाहिए, बताइए इंजीनियर सलाद, ये सब क्या ककड़ी खीरा क्या है दस्तरखान जो, ककड़ी खीरा चाहिए, ककड़ी खीरा कहाँ मिलेगा, सहरा मिलेगा, कहाँ मिलता है वो, वहां मिलेगा जहां के मरतू बाबू हवा हो वही ना मिलेगा, तो वो जाओ मिस्र में जाओ, अब तुम वो तंज किया जाओ मिस्र में, दरिया किनारे मिलेगा, ये सब मिलता है ना, और यहाँ सहरा में कैसे मिलेगा। लेकिन ये तो उनकी बात हुई, अच्छा ये जरा बताइए क्यों ले गया था अल्लाह ताला उनको सहराए सीना में, सहराए सीना में ले जाने की क्या जरूरत पेश आई, एक सवाल है ना, ये सब सहराए सीना की बात है ना, सहराए सीना में कह रहे हो, क्यों ले गया अल्लाह ताला सहराए सीना में जी, कोई साहब बताए, खवातीन जरा बताए हमको, खवातीन भी देखी है ये बाशूर खवातीन, पहले बता चुका हूं मैं माशाल्लाह, तरबियत के लिए ये बात है, तरबियत बात सही है, तरबियत के लिए, क्योंकि वो गुलामी में है, है ना, अब अल्लाह ताला आकाम दे रहा है, बात मालूम है आपको, गर्क खाबे के बाद आकाम दिए गए हैं, आकाम के लिए जरूरी क्या तरबियत, आकाम पर अमल कर सके वो तरबियत जरूरी है, तो तरबियत में सबसे अहम तरीन चीज क्या थी, इताअत, ठीक है, किस चीज की इताअत, अल्लाह की, उसके रसूल की इताअत, तो क्या नमूना दिया था, क्या उसका वो था परखने का आला क्या था, कि मोती हुए कि नहीं, अल्लाह से मोहब्बत है कि नहीं, अल्लाह की इताअत कर रहे हैं कि नहीं, रसूल की इताअत कर रहे हैं कि नहीं, पैमाने क्या दिया उसने सहराए सीना में। देखिए सहराए सीना में ले गए हैं ताकि जिहाद की तरबियत हो ना, उनको फतह करना है, मतीन साहब किस चीज फतह करना, कहा फतह करना उनको, क्या फलस्तीन फतह करना है, फलस्तीन फतह करना, वहां है मुशरिक लोग हैं, ये मुवाहिदीन है, मुशरिकों को निकाल बाहर करना है उनको, मुशरिकों को निकाल बाहर करना है, और ये मुनाफिकीन यहां जो है इनको भी फतह करना है, किसको बाकी फतह करना है, तो वो फलस्तीन काबिज है कौन, अमालका है, अमालका काबिज है, वहां को मालूम मजबूत लोग थे, और ये डर रहे हैं, ये डर रहे हैं, तो अल्लाह ताला ने उन सहराए सीना में ले जाकर तरबियत की ताकि ये जो है लड़ने के काबिल हो जाएं। तो हजरत मूसा क्या करते थे, जाहिर है सवेरे उठाते थे, मार्च कराते थे उनसे, मार्च कराने लगे दो चार दिन इन्होंने किया, एक आध हफ्ता किया, फिर उसके बाद बहाना बनाने लगे, क्या मार्च नहीं होगा, वो सोने वाले लोग मिस में, मिस जो है जाहिर है वो जो है साहिली शहर, और रहते रहते बताया हमने ये सब ककड़ी और ये सब खाने वाले, बोलिए नींद आती ज्यादा, सोने वाले लोग, और वो शहर खेजी में उठाते रहे होंगे, बिल्कुल बचता रहा होगा, और दौड़ाते रहे 4 किलो जो है आना जाना, मिसाल में दे रहा हूँ आपको,
मिसाल मैं दे रहा हूँ। तो अब ये जल्दी उठना और फिर दौड़ लगाना मुजाहिदीन के लिए ज़रूरी है, और खाना ये मुजाहिदीन जो होते हैं यहाँ भी जो ट्रेनिंग जिन लोगों को होती है उसको बहुत भरपेट थोड़ी खिलाते, बोलिए महदूद महदूद खाना, लेकिन खुवत वत बश गजा होती है, ऐसा नहीं है वो बश गजा दी जा रही है इनको, लेकिन साहब वो बहाना मारने लगे कि हम खाना नहीं खाएंगे। बहाना सिर्फ ये है बहाना, वरना असल क्या है, असल क्या है, हम लड़ेंगे नहीं, ये ट्रेनिंग बहुत सख्त है, हमारे बस की बात नहीं है, ये कहना चाहते हैं। तो कहा कि चलो तुम पर जिल्लत और मस्कनत थोप दी गई। मस्कनत की जिद क्या है, जिल्लत की जिद तो आपने बताया इज्जत, मस्कनत की जिद क्या है? नहीं नहीं देखिए ठीक है। और जो है उमरी साहब, उमरी साहब और भी कुछ लोग होंगे उमरी इसमें है उमरी आ ठीक है ठीक है। तो बोलिए साहब क्या क्या बताया? फरागत, मस्कनत फरागत। देखिए मैं बताता हूं, मस्कनत सुकून से निकला है, मस्कनत सुकून से निकला है। सुकून माने सुकून माने इत्मीनान, ठीक है। सब सब उर्दू है, देखिए थोड़ा उर्दू है, सब उर्दू, मस्कनत सुकून जो भी आप बोल रहे हैं आप लोग सब उर्दू है ना, ठिकाना रहने की जगह। अच्छा अब सुकून है, सुकून किसी, चलिए सुकून बताए, मस्कनत मादा सुकून है। अब ये बता ठहरना ठहराओ, इसकी जिद क्या पड़ेगी? हरकत, ये बात है हरकत, सुकून जिद हरकत है, हरकत में बरकत होती है, जद्दोजहद करो बरकत। सुकून की जिद हरकत है और इज्जत की जिद जिल्लत है। इज्जत इक्तदार, जिल्लत महकूमी। देखो सुकून तुम चाहते हो, सुकून सुकून चाहते हो तुम, और सुकून जो है क्या है, सुकून नाम है किसका? इंजीनियर साहब, मानमबाड़ी वाले इंजीनियर साहब। सुकून किसका नाम है? मौत है ऐश जावेदा गौके तलब अगर न, मौत है ऐश जावेदा, ऐशे जावेदा क्या है? मौत है। ज़ौक़े तलब अगर न, तलब जुस्तजू तमन्ना आरज़ू खोज, इंसान खोजी होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं है, इंसान सिर्फ खाए पिए सो रहे थे, क्या है ऐसा इंसान? क्या है? मुर्दा है, मुर्दा, खाने के चक्कर में पड़े हो, खाने के चक्कर में। मौत है ऐशे जावेदा, ज़ौक़े अलब ज़ौक़े तलब अगर न हो, गर्दिश आदमी और गर्दिश जाम और है, गर्दिश आदमी है और आदमी की गर्दिश, आदमी की हरकत क्या करती है दुनिया में? तो आप समझ जाएंगे अब इस फलसफे को, इकबाल ने फलसफा, गर्दिश आदमी और आदमी गर्दिश, गर्दिश जिद है सुकून की ना, सुकून जिद क्या है? गर्दिश हरकत, हरकत में गर्दिश। तो गर्दिश जब इंसान करेगा तो क्या करता है इस दुनिया में? हाँ, दुनिया को जो है जीनत तो आराज का मस्कन बनाता है, अदल इंसाफ कायम करता है ना, और गर्दिश जाम और है, और जाम की गर्दिश जो होती है वो क्या करेगी, क्या कर देगी जाम? जाम के बाद क्या होता है? कहीं वही मस्कनत, कहीं जाए पड़े हुए हैं साहब, वो समझते हैं कि वाह वाह फुतूहात हासिल कर रहे हैं। बोलिए पीने के बाद क्या समझता हो? अरे फता, वो लहरा रहा है, झंडे लहरा रहा है हर जगह, ये मस्कनत। समझ गए कि नहीं आप? तो इकबाल जो है, इकबाल मामूली नहीं है, इकबाल इस्लामी शायर कहते हैं आप ना, इकबाल कुरान मजीद का गहरा इल्म रखता है। आती थी को से सदा राजे हयात है सुकून, आती थी कोस, पहाड़ क्या समझता है इसी में क्या है, इसी यही राज जिंदगी है, किसमें? चुप
चुपचाप वो बताया ना तहामुद्दीन साहब ने, ठहराओ आतिथि को से सदा राजे हयात है सुकून, कहता था मुरे नातवा लुत्फे खराम और है। अरे मुरे नातवा कहता तो लुत्फे खराम और है। तो तुम जो है मुख्तसर ये की हरकत में बरकत, तुमने जिंदगी इसी को समझा है। तो ये यहूद का भी यही हाल था और उनके जो शागिर्द हैं मुनाफिक उनका भी यही हाल था। ये दुनिया की जिंदगी को, दुनिया को उन्होंने सब कुछ समझ रखा था। इस वजह से ये देखिए ये बात आई, वह अजीज, वो अजीज है, कुव्वत का सब चश्मा वो है। और इस दुनिया में वही अजीज होगा जिसको वो इज्जत देगा। इज्जत तो उसने मुकद्दर कर दी है किन लोगों के लिए, फलिल्लाहि इज्जत, इज्जत अल्लाह के लिए। फिर क्या कहता है, वले रसूल ही, इज्जत उसको रसूल की मिलने वाली। फिर क्या कहता है, वलिल मोमिनीन, मोमिनीन अल मोमिनीन, देखिए अल मोमिनीन आप ये समझिए, कभी हमने बताया होगा अल मोमिनीन जहां कुरान मजीद में आता ऊंचे दर्जे के लोग होते हैं, अल मोमिन मुनाफिकी नहीं आते हैं, अल मोमिन कमजोर किस्म के लोग नहीं आते हैं, ढुलमुल यकीन नहीं आ सकते अल मोमिन उनमें। अल मोमिन जहां भी कुरान मजीद में आ जाए समझिए ऊंचे दर्जे के बा कमाल मोमिनीन है। ये कहा कि कमाल पैदा करो, कमाल पैदा करो, ईमान में सबात और रुसुख पैदा करो, कदम में इस्तेहकाम पैदा करो, अल्लाह पे ईमान रखो, क्योंकि तुम समझते हो मुस्तकबिल इनका, इन्हीं का मुस्तकबिल है। फलिल्लाह इज्जत वले रसूल ही वल मोमिन, क्यों अजीज है, अजीज है, वही देगा गलबा का मालिक वही है, वो जिसको गलबा देगा वही गालिब होगा, जिसको पस्ती में ढकेलेगा वही पस्त होगा। अल्लाह ने मुकद्दर कर रखा है कि वो लोग जो उसकी तस्बीह बयान करते हैं उस पर ईमान रखते हैं, इखलास के साथ ईमान रखते हैं, तादाद उनकी चाहे कम क्यों ना हो अल्लाह ताला उन्हीं को क्या करेगा, गालिब करेगा, वजीह बनाएगा, साहब इकदार करेगा। और वो लोग जो उनके मुखालिफिन हैं उनको क्या करेगा, पस्ती में झोंक देगा, जिल्लत रुसवाई उनको थोप देगा, ये कामयाब नहीं हो सकते। तो ये देखिए सूरह मायदा में वो चीज़ मिलेगी आपको, मन दीनी में वो पूरी ये बात जो है वो भी वहाँ भी बनी इसराइल ने। इस वजह से ये इन इन सूरतों में देखे थोड़ी सी तफसील हमने कर दी, ताकि ये पूरी जो मदनी सूरतें जहाँ जहाँ भी आएँ इस सूरह नूर में भी ये मिलेगा, ये पहलू कायनात के पेश किया है और उसके बाद वो बयान करता है। तो जहाँ जहाँ ये आप दसों सूरतों का मजमून आप समझ जाएंगे, बहुत आसान कर समझ जाएंगे कि ये जो जेर भसाए हैं ये सब जो है यहूदियों के चेले हैं। एक और भी आप समझ लीजिए, ये मुनाफिकीन जो है ना, मुनाफिकीन की कितनी किस्में हैं बता सकते हैं आप लोग, जो जेर भसाए हैं मुनाफिकीन दसों सूरतों में, दसों सूरतों में मुनाफिकीन कितनी किस्में उनकी हैं, चार किस्म है, दो किस्म है, कौन कौन? अच्छा ठीक ठीक, और बोलिए जरा सा, और बोलिए। देखिए भाई एक हमारा मौलाना सुरुद्दीन इस्लाही साहब की किताब ही है हकीकत निफाक, हाँ मारकुआ किताब है, उसकी 70 किस्में हैं, उससे ज़्यादा ही किस्में उनकी हैं बहुत से, वो ठीक है बहुत बहस की है। और सूरह तौबा में तो मुनाफिकीन की कितनी किस्में सब बयान की गई हैं, सब बयान की गई मुनाफिकीन की। लेकिन दो किस्में मोटी मोटी मैं बता देता हूँ, उसको आप ध्यान में रखिए ताकि आसानी हो जाए कुरान मजीद समझने में, खुसूसन मदनी सूरतों को समझने में, क्योंकि मदनी सूरतों में निफाक अहले किताब के साथ मुनाफिकीन आते हैं और इन्हीं से जो है आप समझिए कि मुनाक्षा या कश्मकश है, इन्हीं से जो झगड़ा है जिदाल इन्हीं से, एक तो यहूद हैं दूसरे आस्तीन के सामने मुनाफिकीन हर सूरह में नजर आएंगे आपको। तो दो मोटी मोटी किस्में हैं, एक तो मुनाफिकीन की किस्म वो है जो औसो हजरत से आई हुई है। औसो हजरत समझ रहे हैं आप, ये कौन लोग हैं, ये कौन औसो हजरत, कौन यहूदी कबीले नहीं है,
यहूदी कबाइल नहीं है, कौन है? पुराने हैं अंसार, अंसार मदीना जो है इन्हीं दोनों कबाइल से हैं, औसो खज़रज। तो कुछ मुनाफिकीन इनमें से आए हैं और कुछ मुनाफिकीन किससे आए हैं? यहूद से आए हैं। आप समझ लीजिए, यहूदी जो मुनाफिकीन हैं और नहायत सख्त हैं, यहूदी मुनाफिकीन जो आए हैं वो किस लिए आए थे, क्यों आए थे, बता सकते हैं आप लोग? यहूदी, यहूदियों ने जिन लोगों को भेजा है सिखा पढ़ाकर, वो बड़े तरबियत याफ्ता होते थे, आप समझ लीजिए, सेंध लगाने के लिए। बिल्कुल सही फरमाया, हाँ, इस्लाम की बेकनी करने के लिए आए। क्या मकसद होता था उनका? पहले दिन इस्लाम में दाखिल हुए हैं, पहले दिन इस्लाम दाखिल नहीं हुए हैं। वक़द दखल बिलकुफ्र वक़द खरज भी, वो कुफ्र के साथ दाखिल हुए थे और उसके साथ निकल गए। वो मकसद क्या था? जैसा कि आपने बताया, मुसलमानों को आपस में टकरा दें, मुसलमानों को आपस में टकराएं, मुसलमानों को नबी के खिलाफ वरगलाएं, मुसलमानों को टकरा दें और बात बात पर इतराज करें, आप देखेंगे इनकी, ताकि ये मुसलमान टुकड़े टुकड़े हो जाएं, इस्लाम की जो बढ़ती हुई ताकत वो रुक जाए। बस ये आप सूरह उसमें आल इमरान में आमिन व जन्नार वखरुआ आखिर हो, सुबह को ईमान लाओ शाम को फिर जाओ, है ना, ताकि ये जो है बड़े जो ताकत उनकी ख़त्म हो जाए। ये मकसूद था उनका, ये नहायत तरबियत याफ्ता लोग थे। और जो औसो खज़रज के मुनाफिकीन जो थे वो जो है उनकी बीमारी क्या थी आप लोग बता चुके हैं, क्या बीमारी थी? हुब दुनिया कैतल मौत। और वजह क्या थी? वजह ये थी कि अभी इस्लाम का मुस्तकबिल नहीं है, यही ना। लेकिन आप देखेंगे कि इन पर तनकीदें हुई हैं, और आप सूरह अहज़ाब आखिर निकालिए, ज़बरदस्त सरजनिश की गई है, ज़बरदस्त उनकी सरजनिश की गई है, लैल लमियन थे मुनाफिकून, अगर ये मुनाफिकीन अपनी रस से बाज नहीं आए, लनो कबला, अगर ये नहीं अपने आप को सुधारा, इनकी खैरियत ने ज़बरदस्त धमकी दी गई थी सूरह अहज़ाब में। उसके बाद धीरे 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 धीरे, चूँकि आप जानते हैं ग़ज़वे अहज़ाब के बाद इस्लाम की ताकत जो आप देखते हैं बढ़ती गई है ना, और फतेह मक्का के बाद इस्लाम क्या हुआ? फतेह मक्का में गालिब आ गया। उसके बाद धीरे धीरे उन्होंने देख लिया, पहले समझते इस्लाम का कोई मुस्तकबिल नहीं है, बीमारी उनकी यही थी, इस्लाम का कोई मुस्तकबिल नहीं है, ये मुट्ठी भर लोग क्या करेंगे। लेकिन आपने देखा गज़वा के बाद जितने गज़वे हुए मुसलमानों का पूरा भारी रहा है, और आखिर में फतेह मक्का नसीब हो गई। फतेह मक्का के बाद फिर इनका जोर धीरे धीरे टूटने लगा, और आखिरी गजवा कौन सा है उमर साहब? आखिरी गजवा कुफ्र इस्लाम के दरमियान तबूक है। तबूक के बाद उन्होंने देख लिया कि ओहो अब जो है फिर तबूक के बाद धीरे धीरे उसमें जम हो गए। इसी वजह से आप देखेंगे क़ुरान मजीद जहां तनकीद करेगा मुनाफिकीन यहूद, वो जो उनके चेले सख्त तनकीद करता है, कह देता है कि जहन्नमी होंगे, ये वो तौफीक नहीं मिल सकती। और जो मदनी मुनाफिकीन यहां तज़किरा करता है तो अल्लाह बोले जा नरम होता है, यही बुनियाद उसकी है, क्योंकि ये लोग धीरे धीरे क्या हो गए? जम हो गए। इन सूरतों में आप देखें कहीं अल्लाह बोले बड़ा सख्त है और कहीं कहीं नरम है, तो दोनों का लिहाज किया गया है। अब चलिए साहब, अजीज के बाद क्या है? हकीम है। देखिए ऐसा है, आज मुमकिन है कुछ ज्यादा हम ले लें, क्योंकि ये दसों सूरतों को हम बना ले रहे हैं। हाँ, अरे आपने क्या कर दिया, आपने वैसी मिसाल दे दी, सूरह तौबा में है। ऐसे मुनाफ कोई जानता नहीं, अल्लाह ताला को हम ही जानते हैं, रसूल तुम भी नहीं जानते। कुछ मुनाफिकिन के सिलसिले मालूम है अल्लाह के रसूल जानते थे और साहबा नहीं जानते, हजरत हुज़ैफ़ा बताया था, मालूम होगा आप लोग, है ना, उनको बताया था, वही जानते थे।
हज़रत उमर देखते थे कि हुज़ैफ़ा अगर नमाज जनाजा पढ़ें तो पढ़े तो उन्होंने वो भी कन निकाल जाते थे, है नहीं मालूम। लेकिन कुरान मजीद कहता है वमिन मोमिन हुलक मिन अरब मुनाफिकून वमिन अहल मदीना, खुद अहले मदीना में से मरदु अल निफाक ला तालमहुम नहनु अलमहुम, तुम नहीं जानते सिर्फ हम ही जानते हैं, हम ही जानते हैं। तो उसको कहा सनुअज़्ज़िबुहुम मरतैन, दो मरतबा हम उनको सजा देंगे। तब वो है एक चीज़ है, वो भी है ना, वो हाँ वो जो है मदनी है, वो मदनी है। और मर्द वाला निफाक, मर्द के माने क्या आते हैं, मर्द वाला निफाक, मर्द वाला निफाक क्या माने, नहीं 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 मर्द वाला निफाक, उमरी साहब मर्द के माने बताइए तो, मर्द के माने मर्द है वो ठीक है, मर्द लौटने के माने। उमरी साहब वो रद्दा आता है, वो रद्दा जो आप लौटना मैं समझ गया, वो मरद है, मरद रद्द के रुद्द से लौटाना माने आते हैं। लेकिन मर्द के माने क्या है, मरदा मर्द के माने, अच्छा अच्छा ये आप जानते होंगे सब लोग, अमृत किसको बोलते हैं, अमृत, अमृत तो उर्दू में इस्तेमाल होता है, अमृत किसको बोलते हैं, नहीं अमृत अमृत, हाँ ये बेरिश वाले यानी चिकना, जिसका चेहरा क्या हो चिकना मुकना, समझ में आई बात ना, चिकने। तो ये क्या थे, मर्द वाला निफाक, चिकने घड़े के मानने थे, चिकने घड़े के मानने थे, खैर टिकता। देखिए शैतान से, वो शैतानी मरीज है ना, शैतान मरीज है ना, क्यों कहा गया वो चिकने घड़े के, खैर कबूल ही नहीं कर सकता वो मरीज शैतान से। तो मर्द वाला निफाक, निफाक में अब वहीं से बड़े चिकने थे, इतने चिकने थे पकड़ में नहीं आता, सड़क जाते थे, तेल लगाने अगर आप अखाड़े में जाए तेल पोत कर तो वो पकड़ में आएंगे नहीं, तो इतने माहिर थे कि पकड़ में नहीं आते थे, कुछ मुनाफिक पकड़ में आ जाते थे। लेकिन मर्द वाला निफाक इतने मशाक थे कि पकड़ में नहीं आते थे। तो वो अहले मदीना में थे, वो यकीनन थे, लेकिन अहले मदीना के सिलसिले में जो वो अहले मदीना है वो यहूद में से नहीं है, इनमें गैर मामूली है। लेकिन सबके बावजूद धीरे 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 वो अपने आप को उन्होंने जम कर लिया है। ये जो है मदनी मुनाफिकीन के सिलसिले में है। और वो जो मुनाफिकीन थे वो तो रहे, और आपने देखा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद क्या हुआ, हाँ कौन लोग थे उसमें, पुष्ट वो है यहूदी मुनाफिकीन है ज़बरदस्त, वो उन्होंने जो प्रोपेगेंडा किया और वो कामयाब रहे कुछ हद तक। देखिए आपको मालूम है अब वह सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मैदान में आए, उनका किला कमा किया, बरकत हकीम है, हकीम से अभी कितनी देर बाकी अभी है इंशाल्लाह, ठीक है अजीज हकीम है। हकीम का मतलब क्या है, हिकमत वाला, ठीक है हिकमत वाला, दाना ठीक है, बोलिए और हकीम, हिकमत में दानाई भी, हिकमत के माने बिल्कुल सही फरमाया, बड़ी बार हिकमत होता है हर फैसला उसका, ठीक। हकीम उस हस्ती का नाम है जो हर एक के इस्तेहका के मुताबिक फैसला करती है, हकीम है, इस्तेहका को देखती हो, ऐसी हस्ती का नाम है कि जिसको जो देती है वो इस्तेहकाक के मुताबिक देती है। अब किसी को इज्जत देगी, गलबा देगी, इख्तदार देगी, यूं ही नहीं दे देगी, जब तक इज्जत इख्तदार और बुलंदी के इस्तेहकाक साबित नहीं करेंगे
वो नहीं हो सकता, इसी वजह से उसमें ताखीर होगी कि नहीं, बोलिए, ताखीर होती है। तुम समझते हो कि आज ही दिन ऐसा नहीं होगा, वो देखता रहेगा देखता रहेगा देखता रहेगा। जब तुम इस्तेहकाक साबित कर दोगे तो फिर क्या करेगा, अल्लाह ताला तुम्हें इज्जत देगा, इकदार से नवाजेगा। जैसा कि सूरह तौबा के आखिर में अल्लाह अश्ता मिन मुमिन अनफुसहुम है ना, जो कातिलुन फी सबीलिल्लाह, फिर वल मुमिन उनकी सिफात बयान की, वशिल मुमिनीन, बशारत दे दो इनको, किस चीज की बशारत, उसी इज्जत की, गलबे की, उसी इज्जत गलबे की बशारत दे दो, जैसा कि सूरह उसमें सफ में है, वउखरा तुहिब्बुनहा नस्र मिन अल्लाह फतहुन करीब, वशिल मुमिनीन, बशारत दे दो, अब बशारत दे दो, क्योंकि इन्होंने अपना इस्तेहकाक साबित कर दिया, इस्तेहकाक साबित कर दिया, तो गोया हकीम है वो, यूं ही नहीं गलबा देता, यूं ही नहीं इकदार देता, नाम ले लिया बस, हर तो आजमाइशों में डालेगा, भट्टी में तपाएगा जी, जो लोग तप जाएंगे फिर उनको इकदार देगा, ये उसकी सुन्नत है, सुन्नतुल्लाह यहाँ नाफिज होकर रहेगी। तो अजीज भी है, गलबे का मालिक वही है, हकीम है, हकीम है, इस वजह से क्या हो रहा है, इसमें ताखीर हो रही है, क्योंकि तुम्हें इस्तेहकाक साबित करना पड़ेगा, इस्तेहकाक के बगैर कुछ नहीं कर सकता वो, क्योंकि हकीम है, हकीम है वो, इस्तेहकाक के बगैर नहीं दे सकता है, तो वो आजमाइश के, जैसा कि सूरह उसमें सूरह अनकबूत के शुरू में है, अलिफ लाम मीम अहसिबन्नास अन यतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला यफ्तनून, उनको आजमाइश नहीं ना जाओ, लक़द फ़तन्ना अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, हमने आजमाइशों में डाला है, उनको आजमाइशों में डाला। इन दसों सूरतों में आप देखेंगे तारीख़ी हवाले भी हैं, यहाँ तारीख़ी हवाले हैं, उसके बाद उनको कामयाब किया गया। चलिए आगे, आगे चलिए, अब देखिए सिफात आ गई, हकीम दो सिफतें बयान की गई ना, क्योंकि ये समझते हैं कि इज्जत, बताया ना कि अजीज को समझते अल्लाह ताला अजीज है, तो निफाक छोड़ देते हो, निफाक, और समझते हकीम है तो जल्दबाजी ना करते हो। फिर उसके बाद क्या है, आगे वही बातें हैं, पढ़िए लहू, तर्जमा पढ़िए, जमीन बस हर चीज को कुदरत रखता है, वही जिंदा करता है, वही मुर्दा करता है। अब वही जिंदा करता है, वही मुर्दा, एक आम बात है, आम बात है ना, जिंदगी और मौत का मालिक वही है, फर्द के लिए भी वही है, और जमान एक उम्मत को जिंदा करता है, दूसरी उम्मत को मुर्दा कर देता है, वही मालिक है। तुम क्या समझते हो कि दूसरी कौमें मालिक हैं क्या, तुम यही समझते हो कि फलां फलां मालिक है, जिनको इकदार मिल जाता है वही समझने लगते हैं, जिनको इकदार मिल जाता है समझते हुए हम ही जिसको चाहेंगे जिंदा रहेगा, हम ही जिसको चाहेंगे मार डालेंगे, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होता, इसमें अल्लाह की सुन्नत जारी है, अल्लाह ताला इकदार का मालिक है, कोई दूसरा मालिक नहीं है, वही जिसको चाहेगा जिंदा रहेगा और वही जिसको चाहेगा मुर्दा होगा। वही अभी सूरह आल इमरान आयत पढ़ी ना, कुल अल्लाहुम्मा तुतिल मुल्क व तंज़ुल मुल्क व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर, तू ही जिसको चाहता है इख्तदार देता है और जिसको चाहता है गुलाम बना देता है, तो ज़िल्लु मन तशा गुलामी का तौक तुम उसके गले में डाल देता है, तू ही करता है, कोई और नहीं करता, कोई और नहीं करता। तो एक उम्मत को उसका फैसला है, एक उम्मत को जिंदा कर रहा है वो, तो वो लोग जो अल्लाह पे ईमान रखते हैं उसकी सिफत को मानना चाहिए। सिफत क्या है कि एहया और एमाता, जिंदगी और मौत का मालिक वही है। वो उसमें है सूरह तौबा में अल्लाह ताला के मोमिनीन की, मोमिनीन सिलसिले में ऐने कह दो लयुसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना, कह दो हमको वही मुसीबत आएंगे जो हमारे मुकद्दर में लिख दिया अल्लाह ताला ने, जो मुकद्दर में वही आएंगी, और हमारा एतमाद पूरे तो अल्लाह ताला पर है,
भरोसा है, तो मुनाफिकों को भरोसा नहीं है। इस वजह का लवल मुल्क जी युही व उम्मीद, बादशाहत उसी के है, वही जिसको चाहता है मारता, जिसको चाहता है जिलाता है। वल्लाह अला कुल शैन, वह अला कुल हर चीज़ पर कुदरत रखता है, उसकी कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं है। हाँ तुम सब ये पस्त लोग हैं, ये दलील है, कोई पूछने वाला नहीं, पूछने वाला नहीं। समझते हैं कि हम भी खुदा रखते थे, है ना, क्या हम भी खुदा रखते हैं? अरे वाह, खुदा नहीं रखते क्या? कहा है ना किसी ने, हम याद भी हम भी खुदा रखते थे। अरे भाई खुदा है क्या? खुदा दाना है, हकीम है, बादशाह उसी की है, वही जिसको चाहता है मारता है, वही जिसको चाहता है जिलाता है। उसकी सुन्नत है, उसकी सुन्नत है, सुन्नत के बगैर कुछ नहीं। चलिए आगे, हुवल अव्वल, वही अव्वल है, क्या माने वही अव्वल, सबसे पहले वही, कुछ नहीं था तो वो था जी, वो अव्वल अव्वल है, वल आखिर वही आखिर है, कुछ नहीं रहेगा तो वो रहेगा, यकीन अव्वल वही है, आखिर वही है, और क्या जाहिर वही है, और बात जाहिर वही है, मतलब जाहिर वही है, जाहिर वही है। मतीन ताहा साहब, हर चीज को देखता है, हर चीज में दिखता है, हर चीज में दिखता है, हर चीज में दिखता है। बोलिए साहब, हाँ हाँ, मज़ाहिर उसके हर तरफ है, मज़ाहिर उसके हर तरफ है। लेकिन आपने ऐसा जुमला बोल दिया, मज़ाहिर उसके, सब लोग नहीं समझ पाएंगे, हालांकि आप ही के इलाके के लोग हैं, बोलिए आप ही के इलाके के सब हैं, लेकिन मज़ाहिर उसके मुश्किल मसला थोड़ा सा, और उसको थोड़ा आसान कीजिए बात। हाँ हाँ, सब ज़ाहिरों से ज़ाहिर है, ठीक है। हाँ हाँ, हर चीज दलालत करती, यानी वो जाहिर है, यानी हर चीज उसके वजूद की दलील है, हर शय उसके वजूद पर दलालत कर, जाहिर हर शय से, हर शय से उसकी कुदरत नुमाया है। पत्ता पत्ता, बूटा बूटा, हाल हमारा जाने है, पत्ते पत्ते से बूटे बूटे से अल्लाह की कुदरत, उसकी हिकमत, उसके अजायब, उसके करिश्मे का जहूर हो रहा है। सूरह अनाम में बेहतरीन है, सूरह अनाम में बेहतरीन मिसाल दी है। मौलाना मौदूदी साहब जो है शेर व शायर नहीं पेश करते, लेकिन सूरह अनाम में जो है देखिए शायर शेर पेश किया उन्होंने, हाँ वो है ना, हाँ उसमें उसमें उससे पहले बोला तारी तिर बेजना इलामना साल हुकुम में पेश किया है उन्होंने, हाँ हर वर्क दफ्तरीस मास्तिक किरदार वाला शेर है। ये कहते हैं कि दरख्त का हर हर पत्ता, हर हर पत्ता क्या है, अल्लाह की मारिफत का एक शाहकार है। हर पत्ता, ये छोटी छोटी चीजें हैं, हर वर्क दस्तरीस, हर वर्क, हर पत्ती, हर बूटा क्या है, अल्लाह की मार्फत का एक यूनिवर्सल है, गैर मामूली है। तो हर शय क्या है, अल्लाह की कुदरत का जिंदा सबूत है, हर शय, कोई इनकार नहीं कर सकता। तो ये है जमीन आसमान। अब ये देखिए, ये अल्लाह की वहदानियत तो इतनी जाहिर है, शिर्क इसी वजह से गुनाह है ना। ये लोग जो है ऐसा नहीं, ये कौम जी ये नहीं कहता हमका अल्लाह एक है मान जाओ जबर, ना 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 ना, ये नहीं कहता, ये कहता है क्या मान जाओ जबर, ना ये नहीं कहता वो मान जाओ, बल्कि क्या कहता, कायनात पर गौर करो देखो, अगर दो खुदा होते, दो खुदा होते तो फिर ये निजाम नहीं चल सकता था, निजाम नहीं चल सकता था, कोई सवाल नहीं है। अगर दो ही होती तो कहीं दो चार होता,
जी अगर दोई की बू भी होती, गालिब कहते हैं गालिब, अगर दोई की बू भी होती कहीं दो चार होता, कहीं दो चार होता मतलब ना। अगर दोई की बू भी होती, अगर एक खुदा की जगह दो होते क्या होता? हाँ बिल्कुल सही फरमाया। तो कहीं अगर दोई की बू भी होती कहीं दो चार होता, कहीं दो चार होता मतलब अरे मुलाकात तो होती, मुलाकात तो दो चार होना माने कहीं दो चार अरे आए मुलाकात हो जाती, मुलाकात से दो चार हो जाते कि नहीं? मुलाकात होती जमीन में किसी और खुदा से मुलाकात होती है, अपनी आसमान में होती है, कहीं तो नहीं मुलाकात हो रही हमारी, कहीं नहीं, एक ही खुदा की मुलाकात जमीन में आसमान में हर शय में एक ही खुदा नजर आ रहा है। गालिब जो है ना वह तो वजूद का शायर है, उसको छोड़ दीजिए उस फलसफे को, लेकिन उसकी बुनियादी चीज जो है ना ये तो है, अगर दो होता दो ही होता तो कहीं तो जमीन में था, उसकी कुदरत तो नजर आ जाती जमीन में आसमान में। अरे भाई बारिश के कतरा है, बारिश के कतरा कैसे दोई की वजह से मिल रहा है हमको या है? एक ताई की वजह से भाई, वही है सूरज को गर्माता है, सूरज गर्मी दी है, सूरज दरिया को समंदर गर्माता है, यहां से भाप बनती है, भाप ऊपर उड़ती है, बादल बन जाता है और फिर जमीन पे, भाई कहीं कहीं जो है समंदर में उसका वजूद नजर आ रहा है दूसरे का, बादलों में वजूद नजर कहीं तो नजर नहीं आ रहा है, तो भाई कैसे मान जाओ? तो वही कहा हर शय में खुदा की कुदरत जलवा जाहिर, हर शय वो इसी लिकौमी यतफक्करून, लिकौमी याकिलून, गौर करें अक्ल को इस्तेमाल करें तो कहीं दोई की बू नहीं है, हर जगह खुदा की यकताई के जलवे नजर आ रहे हैं। बस जाहिर वल बातिन, और बातिन है, बातिन का मतलब क्या होगा? बातिन वही मख्फी है, पोशीदा है, एक तरफ देखिए जाहिर है ना, एक तरफ जाहिर है और दूसरी जानब क्या है? जाहिर के दलाल खूब है, देखिए जाहिर ये कहते हैं जाहिर बाहिर है, एक ही खुदा है और उसी की सिफत क्या है? बातिन भी है, वो जाहिर भी है और बातिन भी है। बातिन का मतलब क्या है? जो चीज आंखों से ओझल है बातिन है, ठीक है। देखिए ये सब है जो है ना, ये सब यही मार्फत खुदा की सिफात की मार्फत है ना, ये मुनाफिकीन यही कमी है ना, ये मुनाफिकीन के अंदर जो निफाक की जो बुनियादी वजह है, इसे तमहीद में देखे, तमहीद ही बात वो कर रहा है, तमहीद इसको पेश कर रहा है, वो वल बातिन, वो बातिन। बोले साहब फखरुद्दीन साहब, हाँ तो जाहिर हो गया अल्लाह से कोई चीज छुपी नहीं, छुपी नहीं कि वो बातिन है, छुपी भी नहीं है, वो आलिमुल गैब है यकीनन, यहाँ आलिमुल गैब की मिसाल नहीं दी, वो बातिन वो खुद क्या है, अल्लाह से कोई चीज छुपी हुई नहीं हो ठीक है, दूसरी जगह आलिमुल गैब व शहादा है ना, ला यख्फा अलैहि शैन है, ठीक है, ला यख्फा अलैहि शैन, दिल में दौड़ता है समझ में नहीं आता, ठीक है चलिए ठीक है। ला तुद्र ये बात हुई है, उसका इदराक नहीं कर सकते हो, बातिन है, बातिन है, हम हवास से अपने हवास से उसका इदराक, हवास यानी देखने से, हवास किसको बोलते हैं? हवास खमसा आप जानते हैं, आंखें ये सब है ना भाई, तो इससे हम देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, चख नहीं सकते, ये है ना, तो बातिन यानी हमारे हवास की इदराक से क्या है वो मावरा है, छू नहीं सकते उसको, इदराक जो है उसी का ला तुद्रिकुल अबसार, बिल्कुल अबसार ला तुद्रिकुल अबसार, ये तौहीद की जो है, अब आप बताइए इसको, ये जो है न समझने की वजह से, ये सिफात देखिए, ये यहूदी इनके असाजा है ना यहूद, वो भी नहीं समझते थे इन बातों को, आपने देखा सूरह बकरा में यहूद ने क्या कहा था मूसा से, क्या कहा था? लन्नू में हत्ता अल्लाह जा रतन, अरे यार ये बचपना है ना, ये बचपना है
बचपन आ गया था आप अच्छा बोलिए बचपना हम देखेंगे रिया क्या बात करते हो देखो क्या इसका मतलब क्या था अल्लाह की सिफात का इदराक नहीं है इन दसों सूरतों में अल्लाह की सिफात बयान कर रहा वो हवास तुम्हारे हवास गिरफ्त में ये क्या बचना तुमने कर दिया और सही बात ये तामतिंजा वो क्या हजरत मूसा से गुफ्तगू होती रही ना तूर पर हजरत मूसा से गुफ्तगू होती एक मरतबा उन्होंने कह दिया क्या क्या कह दिया हम तुझे देखना चाहते हैं अरे यार क्या अल्लाह तआला क्या ऐलान करा नहीं कहा ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं कहा है आप देख लीजिए ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा ना सहाबा का मुतालबा कहीं रहा कहीं हुआ मुतालबा ना क्यों क्यों मुतालबा नहीं कुरान मजीद कुरान मजीद ये सिफात इनका ईमान जबरदस्त कुरान मजीद ने ऐसा ऐसी तबीयत कर दी इनकी कभी आप नहीं देख सकते सहाबा के नाम ने ऐसा मुतालबा किया या हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा मुतालबा किया कहीं नहीं साहब इकराम इतना तो कह देते हैं कि इनका मुतालबा है अल्लाह के रसूल की मौजज़ा दिखा दीजिए ईमान लाए यानी उनके काम में मौजज़ा दिखा मौजज़ा ले आओ हम ईमान लाते हैं ये कह रहे हैं ना तो साहब इकराम ये अल्लाह के रसूल ये दिखा दिए मौजज़ा हमें कहा ना मौजज़ा नहीं आ सकता कुरान सबसे बड़ा मौजज़ा सबसे बड़ा कुरान मजीद मौजज़ा है ये देखो इसको पढ़ो तुम यही सबसे बड़ा मौजज़ा है अब आपने देखा कि सहाबे किराम ने कभी मुतालबा नहीं किया वजह क्या है सहाबे किराम की अक्ल को उनकी दानाई को फिक्री उफुक को बड़ा वसी कर दिया कुरान मजीद ने वसी कर दिया इस वजह से कहीं नहीं पा सकते और हकीकत ये है देखिए ये भी सुन्नतुल्लाह है हज़रत मूसा का जो ज़माना है इंसानियत ने तरक्की नहीं की इतनी हज़रत मूसा ने जो मुतालबा किया है वहीं तक थी है ना इंसानियत तरक्की भी नहीं हुई है बनी इसराइल ने जो मुतालबा किया वो बच्चों वाले जैसे बच्चे अगर बायोस्कोप देखेंगे बायोस्कोप आ गया देखेंगे बायोस्कोप देखने बच्चे जाते हैं औरतें जाती हैं बायोस्कोप देखने बूढ़े थोड़ी जाएंगे बायोस्कोप देखने तो ये समझिए कि बच्चों की आदत थी उनकी अब आप देखिए हवारीन का तस्करा कुरान मजीद करता है ना और शान से तस्करा करता है हवारीन ईसा करता है कि तस्करा बड़ी शान से करता है लेकिन हवारीन ने क्या मुतालबा कर दिया था पका पकाया दस्तरखान आ जाए मुतालबा कर दिया उन्होंने जब कुरान मजीद उनकी तारीफ करता है वजह क्या है उसकी है वो गा गए ताकि वो ईद का हो ताकि ईमान हमारा मजबूत हो यही ने कहा ईमान के दर अरे ईमान तो इससे दलायल से ईमान कैसे दलायल आखत पे यकीन के दलायल वो हम बिलाखत हम यकीन है ना आखत पे पस मंजर में लेकिन क्या है दलायल है ईकान दलायल के बुनियाद पर पैदा होते हैं तो ही और वो कौमें जो मुशाहदात पर या यूं कहीं मौजज़ात पर ईमान रखती हैं या वो उनका ईमान जाने में देर नहीं लगती इसलिए बिगड़ गए मूसा के बिगड़ गए सब सारी बिदात खुराफा और ये कौम देखिए बाकी रही अल्हम्दुलिल्लाह कोई बिदात खुराफात आती वो अलग मसला है लेकिन बहसत कौम हम बिगाड़ का शिकार इस पहलू से नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह चलिए वो बिल्कुल शैन अलीम इल्म हमागीर रखता आगे चलिए अब कुछ जो मज़ाहिर कायनात को देखे आगे पेश कर रहा है हो लदी चलिए हो लदी वही है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिनों में पैदा किया सुमस्तवलश उसी ने जमीन और आसमान को 6 दिन देखे भी ये भी 6 दिनों में पैदा किया है 6 दिनों में पैदा करने का मकसद क्या है वो तो कुन फैकुन में हो जाता है कुन फैकुन कह देता लेकिन 6 दिनों में पैदा किया क्यों पैदा किया भाई कुन फैकुन के जरिए हो सकता है कि नहीं कुन होगा लेकिन ये किया क्या क्यों सबक पोशीदा है तदरीज है ठीक है तदरीज है वो हाँ 6 दिनों में और बोलिए कोई साहब बोले उमरी साहब बताए 6 दिनों में क्या कहना चाहता है मराहिल हकीम है वो दाना है जी जल्दबाजी नहीं है उसके काम में
और बोलिए, छः दिनों से मुराद देखे बाद वो छः अदवार हैं, वो ये दिन भी नहीं है, ये दिन नहीं है जिसको हम दिन समझते हैं 24 घंटे वाला दिन रात, वो नहीं है, बल्कि छः अदवार हैं, छः अदवार में। अब सवाल वही है कि छः अदवार में पैदा करने या छः दिन पैदा करने की जरूरत क्यों पेश आई, ये क्या बताना चाहता कुरान मजीद से? बेग साहब बोलिए, क्या बताना चाहता है? कि एक मंसूबा है, माहिर इंजीनियर है, वो माहिर इंजीनियर है, नहायत हिकमत और दानाई के साथ पैदा किया है, अलर्टिप नहीं, ये उसका मंसूबा बनाया है और फिर प्लान के तहत पैदा किया है, मराहिल के साथ पैदा किया है। सूर्य उसमें हामीम, हामीम में सूर्य हामीम सजदा में देखिएगा कितने दिन लगाए उसमें और कितने दिन इसमें लगाए, वक़्त रफिया अकवा था, चार दिन ज़मीन आज़ फिर सारी क़ुतें रखी इसमें, सारी क़ुतें रखी ज़मीन के अंदर, तो वो सब वो उसके मराहिल है। ये बताना चाहता है कि ये अलटप नहीं है, दुनिया दुनिया जो इसने बना दी है, ये कायनात अलटप नहीं है, ये खिलंडरे का खेल, नुआमिन साहब ये जुमला बहुत इस्तेमाल करते हैं, ये खिलंडरे का खेल नहीं है, या गालिब साहब का ये सही नहीं है कि बाजीचे अतफाल है, बाजीचे अतफाल है दुनिया मेरे आगे होता है शबरो तमा, ये नहीं है, ये दुनिया बाजीचे अतफाल नहीं है, बल्कि क्या है, दुनिया एक मकसद के तहत पैदा की गई है, हिकमत और दानाई पेश नजर है इसमें, इस कायनात को बनाया, इस कायनात में इंसान को बनाया है। तो सब बाबा छः दिन में वो मराहिल भी आ सकते हैं और इसमें मंसूबा प्लान के तहत पैदा है, माहिर इंजीनियर है, वो माहिर इंजीनियर है। चलिए और फिर अर्श पर जलवा फरमा, फिर सुमस्त वाला अर्श, फिर अर्श पर जलवा फरमा हुआ क्या मतलब? हाँ, इकदार का बताइए थोड़ा सा, इस पर गुफ्तगू थोड़ी सी करेंगे हम, थोड़ी सी हम निगरानी कर रहा है इस तवाल अश, ये ताबीर क्यों इख्तियार की है, ये ताबीर क्यों है? ये बार बार देखो कुरान मजीद पढ़ेंगे आप, ये मक्की सूरतों में भी आ रहा है ये, और मदनी सूरतों में आता है ये मदनी सूरह है यहाँ सुमसलाश, और मक्की सूरतों में सूरह जो है आप आराफ वगैरह में देखेंगे, सूरह आराफ में भी, सूरह यूनुस में भी, सुमसलाश। तो ये बार बार कहता है सुमसलाश, क्यों कहता है? मुश्किन को समझाने के लिए, मुनाफिकों को समझाने के लिए, सुमसलाश। हाँ बिल्कुल सही फरमाया, यानी वो कायनात की बागडोर अपने हाथ में। इस्तवा अल-अर्श के माने क्या आते हैं, पहले आप इस्तवा किसके लिए आता है उमरी साहब? इस्तवा किसके लिए आता है? इस्तवा का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है अरबी जुबान में? फिर वहां चलिए कुरान मजीद ने लिया इसको, हाँ ना ना ना, इस्तवा माने अरबी जुबान में, ये इस्तवा का लफ्ज़ किसके लिए आता है? इस्तवा सवार का अपनी सवारी पर जम कर बैठ जाना, सवार का अपनी सवारी पर जम के बैठ जाना, बागडोर अपने हाथ में ले लेना, ताकि सवारी सरता भी न कर सके। अल्लाह ताला माहिर शहसवार की तरह कायनात को पैदा करके कायनात की बागडोर अपने हाथ में ले लिया है, कायनात उसके हुक्म के बगैर जुम्बिश नहीं कर सकती है, हिल नहीं सकती कायनात, कोई पत्ता हिल नहीं सकता उसके एजाज के बगैर, जो कुछ भी यहां हो रहा है, जो कुछ भी हो रहा है सब उसके हुक्म के मातहत हो रहा है। तो बताए मुनाफिकीन, अल्लाह ताला की सिफात ये है, तुम क्या समझते हो ये अल्लाह ताला बेखबर है क्या? मुसलमानों का दिया तुम दावत दो, ये लड़ाई करो, मरो मरो, हमसे मतलब ये नहीं है भाई, ये नहीं है, वो कायनात की बागडोर उसके हाथ में है। आगे वह इल्ला तुरजुल उमूर भी आ रहा होगा कहीं, या यहाँ नहीं तो वह, हाँ वो दूसरी चीज, वो माकुन माकुन है ना, और भी इससे सिफात आ रही होंगी सब। चलिए वह इल्ला तुरजुल उमूर है, यहाँ आगे है, चलिए। तो बागडोर संभाल रखा है,
ये नहीं क्या? सवाउन अलैहिम, सवा सवा मजदर है, बराबर डराना ना डराना, सवाउन अलैहिम अनवर्तमनम तुम दिरहुम, बराबर उनको डराओ या ना डराओ। इस्तवा अलग है ना, इस्तवा अलग वहां नहीं ना, यहाँ इस्तवा अल अश की बात कर रहा है। अल्लाह ताला क्या है जब इस्तवा अल अश के माने, इस्तवा फारस वाला दाबत है के माने हैं, फारस का यानी शाह सवार का अपने सवारी पर जमकर बैठ जाना, ये माना यहाँ है। वहां दूसरा माना है दरअसल, वो उसका इस्तेमाल है सूरह मुनाफिकून में, उसका इस्तेमाल हो रहा है सूरह मुनाफिकून में है। चलिए तो ये मुनाफिकून सामने रखा जा रहा है कि तुम जो है ये समझते हो कि काया अंधेर नगरी नहीं है, तुम्हारा ईमान अल्लाह ताला पर नहीं है, उसकी सिफात पर नहीं है ईमान। अगर ईमान होता तुम्हारे सिफात पर तो तुम ये सब हरकतें नहीं कर सकते कि ये इस्लाम में कोई मुस्तकबिल नहीं है, ये जो मुट्ठी भर का गालिब होंगे और ये ताकत का सा चश्मा है, मुश्किन बहुत कुत रखते वगैरह वगैरह वगैरह, इनसे जो टकराएगा पाश पाश हो, ये तुम्हारा काम ख्याल ही तुम्हारी है, ऐसा नहीं है। माहिर शाह सवार की तरह कायनात को चला रहा है, उसकी लगाम उसके हाथ में है, कायनात जर्रा बर सरता भी नहीं कर सकती। गोया जो कुछ भी यहाँ हो रहा है, फतह हो रही हो या शिकस्त हो रही हो, सब उसके हुक्म से हो रही है। ऐसा मत समझना कि यूं ही वो हकीम है फतह के, अगर तुम फतह वाले जो तुमके तुम्हारे औसाफ होंगे फतह कामयाब बता करेगा। अगर तुम्हारे अंदर वो चीज़ें नहीं हैं शिकस्त किया कि क्या औसाफ हैं, वो काम जो तुम कर रहे हो जो गलत हैं, तो फिर शिकस्त होकर रहेगी। तो वो समझ है, वो निज़ाम कायनात चला रहा है, जो कुछ भी तुम तब्दीली देख रहे हो उसकी हिकमत के मुताबिक है। चलिए उसके इल्म में है जो कुछ जमीन में जाता है। अब उसकी कुदरत बयान करने के बाद महेश फिर कह रहा है वो अलीम है, हमागीर इल्म रखता है, हमागीर इल्म रखता है, हमागीन में हर शय का इल्म रखता है। चलिए जो फिलर जो चीज़ ज़मीन में दाखिल होती है, जो चीज़ भी ज़मीन में, ज़मीन क्या दाखिल होती है? बारिश की, बारिश और क्या दाखिल होती है? दाने वगैरह, मुर्दे हैं और पता नहीं क्या क्या चीज़ दाखिल होते, हम नहीं जानते। क्या ख्याल है, साइंस जानती है हर चीज़? नहीं जानती। क्या क्या चीजें दाखिल हो रही हैं और क्या क्या चीजें निकल रही नहीं जानते हम। कुछ चीजें को हम देख रहे हैं है ना, और बहुत सारी चीजें जो हम जानते नहीं वही जानता है, क्योंकि हमागीर इल्म वही रखता है। तुम क्या समझ रहे हो, तुमको तो सिर्फ तुम तो जाहिर नजर आ रहा है, तुमको सिर्फ जाहिर नजर आ रहा है। इनका भी हाल है जाहिर प्रस्त है ये भी, और यहूद भी जाहिर प्रस्त है, और मुशरिकीन भी जाहिर, यालमुन ज़ाहिरा मिनल हयात दुनिया वहुम अनिल आखिरत ग़ाफ़िलून। ये दुनिया में जो जाहिर है जाहिरी पर्दे को देख रहे थे, जाहिर जो पर्दा चल रहा है उसी को देख रहे थे। ऐसा नहीं होता इन सूरतों में, कि जाहिर जो नजर आ रहा कुछ नहीं है, वो कोई चीज नहीं, असल क्या है, असल का बातिन है, और हर शय में जाहिर भी है और बातिन भी है। अब देख ठीक है, ठीक है, वो सब आ जाएगा, वो हमागीर इल्म में सब क्या क्या चीजें हैं आप हम जानते भी नहीं, बता दे आलमुन वाहिरम, कुछ जानते हैं हम और बहुत सारी चीजें नहीं जानते, हमागीर इल्म में। इसी वजह ऐसा उसलूब इख्तियार किया है, ऐसा उसलूब इख्तियार किया जो बिल्कुल जामे हो, माँ वो सारी चीज़ें जो ज़मीन में दाखिल हैं, वो सारी चीज़ें जो ज़मीन से निकलती हैं, वो सब कुछ जानता है, सब कुछ जानता है। उसमें आमाल भी हैं, आमाल सैया भी हो सकते हैं, आमाल साब जानता है, जो कुछ तुम भेज रहे हो सब जानता है। वो ईमान इखलास को भी जानता है और निफाक को भी जानता है, बुज़ी कमजोरी को भी जानता है, सब जानता है, वो सब इसमें शामिल है। चलिए
और जो कुछ उससे निकलता है और जो कुछ आसमान से उतरता है सब जानता है, सब जान चलिए वह माकुम आइनमा कुन तुम वह माकुम आइनमा कुन तुम, वो तुम्हारे साथ जहां भी तुम रहो, ये कहने की जरूरत क्यों पेश आ रही, वो माकुम वो तुम्हारे साथ है जहां भी तुम रहो। क्या मतलब, तुम्हारे साथ है जहां भी रहो, यानी घर में रहो वहां भी तुम्हारे साथ है, बाग में रहो तुम्हारे साथ है, इज्तिमा में रहो तुम्हारे साथ, और मैदान जंग में रहो तुम्हारे साथ है। मैदान जंग जब तलवारें चलती हैं तुम समझते हो कि जो है वो हमारे साथ, असल बड़ा मुश्किल मसला ये था। अब देखिए गज़वे उहुद में हुआ ना, क्या कुछ मारे गए ना, गोया इन्होंने क्या समझा, क्या समझा इन्होंने, छोड़ दिया छोड़ दिया। कुरान मजीद ये गज़वे बद्र की तरबियत सूरह, उस तरबियत का मौजू है सूरह बकरा, गज़वे बद्र की तरबियत सूरह बकरा में, और तरबियत ही जहाँ शुरू किया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इस्तईनू बिस्सब्री वस्सलाह इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बिस्सब्री वस्सलाह नमाज के जरिए और सब्र के जरिए, मदद चाहो तो। लेकिन अल्लाह मासाबिर कहता है, और अल्लाह साथ किसके, साबिरों को, मुसल्लिन के साथ नहीं है क्या, अल्लाह मुसल्लिन के साथ नहीं है, बोलिए बोलिए साथ है कि नहीं, उसका तस्कर क्यों नहीं किया, पुष्ट पनाही, ठीक है अल्लाह महकुम, तो पुष्ट पनाही के माने मैं ये कह रहा हूँ सूरह बकरा में जो है ये इस्ताइन बिस्सब्र, दो चीज़ें कहे, नमाज के जरिए और सब्र के जरिए मदद चाहिए, है ना। फिर कह रहा है अल्लाह मा साबरीन, अल्लाह किसके साथ है, साबरीन साथ, मुसल्लिन तस्करा किया, दो जब था दोनों तस्करा होना चाहिए, मुसल्लिन को छोड़ दिया, किसका तस्करा किया, साबरीन का, क्यों तस्करा साबरीन किया है ये मैं पूछ रहा हूँ, इस पर गौर किया कभी कि नहीं जी, जिसके साथ सिबात होता है, हाँ ठीक है। देखिए जब आप नमाज पढ़ते हैं तो ये तो हर एक जानता है कि अल्लाह के सामने में, ठीक है ना, अल्लाह इनके साथ है, ये अल्लाह वो है ना कि जो नमाज पढ़ते हैं गोया के सामने है, साथ है, ठीक है। लेकिन सवाल है मैदान जंग में जब रहते हैं, जब तलवारें चलती हैं, सरपंच से जुदा होते हैं, तीर चुभते हैं, लाशें गिरती हैं, उस वक्त अल्लाह साथ है कि नहीं, बताइए, उस वक्त अल्लाह साथ है कि नहीं, बोलिए आप, उस वक्त भी साथ है। लेकिन ये मुनाफिकीन क्या समझ रहे हैं, अल्लाह ये वाला नहीं है, जब तो मरे, जब तो मरे, अगर अल्लाह साथ होता तो हुजूर के चचा मारे जाते, ये है ना, गज़वे उहुद मारे गए कि नहीं, अरे नहीं, तो कहता अरे वहां भी साथ है, और वहां भी साथ है, क्या समझ रहे हो, तेग की अनी हो, तलवार की धार हो, जब सहारा के पत्थर हो, रेत हो, तपती हुई धूप हर जगह क्या है, वो साथ है, तुम्हारे साथ है, ऐसा नहीं है, वो तो इनका मर्तबा बढ़ाना चाहता है ना, इनका मर्तबा बढ़ाना चाहता है, किनका, जो मैदान जंग में काम आ रहे हैं, मर्तबा बढ़ाना चाहता है। वला तकुलू बल अहया वला किल्ला तशवला नबलुवन्नकुम बिशय मिन रखवा, समझाया है आगे चलकर, समझाया है तो वह माकमय नमा कुंतुम, वो तुम्हारे साथ है, चाहे खेत खलियान में हो, चाहे मैदान जंग में हो, उसमें भी तुम्हारे साथ है। तुमने ये समझ रखा है कि वो सब जो काम आ गए अल्लाह उनसे नाराज नहीं होता, यही तो उसके कारिंदे, असल कारिंदे ये हैं। चलिए वो अल्लाह ताला तुम्हारे सारे अमाल से बाखबर देख रहा है, चलिए आगे। वही जमीन और आसमानों की बादशाही का मालिक है और तमाम मामलात फैसले के लिए उसी के तरफ रुजू किए जाते हैं। ये बात है, जो है तो पूरी कायनात जो कुछ हो रहा है उस तरह से हो रहा है, कोई भी किसी का इख्तियार यहाँ नहीं है, वो अजीज वही हकीम है, किसी का इख्तियार नहीं है। ये तो ये सारे सिफात देखिए, बता रहे हैं सारे सिफात देखे आ रही हैं, ये सारे सिफात पर ईमान उनका नहीं है, अगर ईमान होता
तो फिर माल और जारी कुर्बानी से दरेग नहीं कर सकते थे। ये बुनियादी नुक्ता है। देखिए आगे धीरे धीरे ये इब्तदाई तमहीदी आयात है, आगे देख खोलेगा धीरे धीरे सब खोल देगा। आप देखेंगे ये सूरह हदीद के अंदर चलते चलते आप हर पहलू इसका नुमाया हो जाएगा। चलिए आगे। हाँ चलिए। क्या कह रहे हैं ये? माँ के पेट में पब्लिश पा रहा है। हाँ जिन से तारों से हाँ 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 अब यहाँ पता क्या है कि कराती है बात बताए क्या अल्लाह ताला माँ के पेट में जो कुछ है वो अल्लाह ताला जानता तुम नहीं जानते। ठीक है आप इस पर क्या कहना चाहते हैं? एक ही ले लीजिए आप। साइंस क्या जानती है माँ के पेट में क्या है? साइंस जानती है? बताइए हमको पहले बताइए। क्या बता रहे हैं बता दीजिए। क्या बता रहे हैं? बेटा है बेटी एक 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 मामूली इस बात बेटा कैसा होगा उसकी सिफात क्या होंगी? पूरा होगा आधा होगा? उसकी अकली सलाहियत क्या है? आगे चल क्या होगा जी? वो जो है किसी मस्जिद का इमाम बनेगा या कहीं इंजीनियर बनेगा? उस तो भाई इसमें क्या उसमें ये नहीं कि अल्लाह ताला जानता है। माँ माँ लफ्ज है ना भाई। कैसा उसकी सिफात क्या है? साइंस बता सकती है? कोई बता सकती है? आज ही बताइए हमको साइंस कोई बता सकती है आज ये लड़का कैसा होने वाला? अल्लाह यालम तहमिलो माँ तहमिलो जो माँ के पेट में अल्लाह ताला जानता है। माँ के पेट में क्या है? क्या है का मतलब क्या है? सिर्फ बच्चा बच्ची थोड़ी नहीं है। बच्चा बच्ची नहीं है भाई। क्या है? बच्चा होगा कैसा होगा? उस माँ जो उसकी सिफात क्या है? अब देखिए कहा है ना वही कालम मूसा माता माहियत बार बार कहते हैं ना बनी माहिया। माहिया का मतलब क्या है? माहिया वो उसकी सिफात क्या है? उसकी सिफात क्या है? तो आप बताइए क्या साइंस बता सकती है सिफात क्या है? अच्छा आप ही बताइए साइंस मौजूदा साइंस आप तो माशाल्लाह हैं आप इस साइंस ये मौजूद क्या है बता सकती है? क्या खसूसियत साइंस बता सकती है आपको? बताइए हमको। क्या नाम है आपका? शाहिदुर रहमान साहब बताइए आप कि शाहिदुर रहमान साहब क्या हैं? क्या सोचते हैं? क्या दिमाग कहां तक इनका बता सकते हैं साइंस? आपके दिमाग एक ही चीज में ले रहा हूं आपके दिमाग कहां तक उसके पहुंचे साइंस बता सकती है? दुनिया के साइंस ना मिला लीजिए इंसान कहां तक जा सकता है मुस्तकबिल में कोई साइंस बता सकती है? बताइए हमको। माहिर नफ्सियात क्या जानेगा भाई? बताइए ये उनका मौजू है माहिर नफ्सियात का मौजू है ये कि इंसान ये क्या क्या सोच रहे हैं और ये कहां तक जा सकते हैं इनकी अक्ल की सलाहियत के भाई कम इस्तेमाल हम कर रहे हैं अलग मसला है लेकिन क्या कोई साइंस बता सकती है शाहिदुर रहमान जो अक्ल है अक्ल कहां तक सोच सकती है कहां तक जा सकती है कि साइंस का कोई पैमाना नापने का? बोलिए आप लोग और लोग मतलब साइंस सब साइंस वाले लोग हैं हम इसी मौलवी हैं बताइए हम मौलवी हैं अब बताइए कि साइंस का ये मौसू है साइंस पता लगा सकती है ये दिमाग इंसान को सोचने वाला ताबत इंसान का दिमाग है कहां तक जा सकता है क्या साइंस बता सकती है नाप सकती है वो यहां जितने लोग बता दीजिए हमको नाप सकती इसको? कोई नहीं नाप सकता कोई नहीं सकता हम आखिर सिर्फ सिर्फ अल्लाह तआला रखता है। तो वो एक चीज हुई बेटा अरे बारिश हो रही मानसून वाला कह देंगे मानसून वाला मानसून गया हमारे यहाँ भाई मानसून देख ले हम भी जब देख लेते हैं बोलिए हर फार अरे भाई उमस हो रही है हम लोग उमस हो रही है साहब बारिश होगी ये तो मामूली से कॉमेडी कहता है वो रहमत वो बारिश से पहले हवाएं चलाता है जिसको आप कहते हैं क्या क्या कहते हैं मानसून की इनको भनक मिल जाती है उनके पास आलात हैं और आम इंसान भी हम लोग किसान हैं देखिए हम लोग किसान हम देहात में तो हम समझने लगते हैं कि अब बारिश एकदम मतला साफ है कहीं वो नहीं है बादल उदल नहीं है लेकिन वो आने लगता है कि हाँ हम भाई और उनके पास आलात हैं वो जल्दी पता लगा लेते हैं। बोलिए तो ये कोई ऐसी बात नहीं है
और कभी कभी खूब कहते हैं, ये देखे मनसूबा लोग बना लेते हैं, साइंस वाले बना लेते हैं, पैदावार होगी इतना, बना लिया बजट, बना लिया कुल, फेल कर देता है वो, कर देता कि नहीं फेल, बोलिए। इन्होंने अनुमान लगाया कि बारिश होगी, लगाया कि नहीं बारिश होगी, इतनी और इतनी पैदावार होगी, अल्लाह तआला क्या करता, कुल फेल कर देता है, सूखा पड़ा देता है। तो भैया कोई नहीं जानता, जो कुरान मजीद ने कहा है वो साइंस जो है, साइंस की बात जो है ना वो बड़ा कुछ, तो वो जो होते हैं तो हम सभी जानते हैं, कुछ ना कुछ है ना, हालात है उनके, और वो चीज़ें जो हम सब जानते हैं कि बारिश अब होने का इम्कान है, बोलिए आप भी जानते हैं अब बारिश लगा होगी कि नहीं, बोलिए आप, बोलिए। हमारी वालदा एकदम पढ़ी लिखी नहीं थी, तहमत एकदम नहीं, लेकिन जब चूटियाँ बरसात में ज़्यादा निकल, अब बारिश होने वाली है, चूटियाँ जब अंडे अपने कहें भाई ये तो अब लगता है बारिश होगी। तो ये सब चीज़ें हैं, इस दुनिया में सबसे ज़्यादा चाइना माहिर है इसका, आप सब चाइना सबसे ज़्यादा माहिर है कुदरत के, जो ये तब्दीलियाँ हो, चाइना बॉल भाप लेता, क्यों, वो मुशाहदात बड़ी बारीकी से करते हैं, सब कायनात का मुशाहदात, जानवरों का मुशाहदात, दरख्त का मुशाहदा बहुत बारीकी से करते हैं, वो पहुँच जाते हैं, तो सब वो भी अल्लाह ताला दिया हुआ इल्म है, इंसान का अपना इल्म कुछ नहीं है। चलिए, तो रात को दिन में और दिन को रात में दाखिल करता है और दिलों की छुपे हुए राज तक जानता है, ये बात है, वही रात के बाद दिन आता है, दिन के बाद रात लाता है, तो एक ही कुदरत है, कुदरत के जरिए तो ला रहा है ना। तो तुम ये समझते हो कि रात है हमेशा रात रहेगी, यही ना, रात हमेशा रात रहेगी, यानी इस्लाम की रोशनी तुम समझते हो कि रोशनी नहीं है, इस्लाम का मुस्तकबिल रोशन नहीं है, अरे ये तारीखी हमेशा नहीं रहेगी, तारीखियों के बाद क्या है, दिन का उजाला, आओ तुम 24 घंटे मुशाहदा करते रहते हो, 24 घंटे मुशाहदा करते हो, वही मुशाहदा रहेगा, वही मुशाहदा कायनात में रहेगा, वही मुशाहदा तुम करो, वही सिफत का जलवा तुम देखो। आज ये उम्मत कमजोर है जी, उम्मत कमजोर है, तारीखियों के बादल छाए हुए हैं, लेकिन तारीखियों के बाद हमेशा नहीं रहेंगे, फालिकुल इस्बाह, वो तारीख को छाट कर सुबह का नूर लाता है, तुम मुशाहदा करते हो, नूर आएगा, रोशनी आएगी, इसी कायनात को पेश करने के बाद सूरह नूर में पेश किया है इसको, सूरह नूर है ना, आए तो नूर में आप देखेंगे, इसी को पेश किया है, कायनात को पेश किया है, उसके बाद कहा कि नूर आएगा, और यहाँ भी नूर का तस्करा देखे हो रहा है, आगे यहाँ भी आगे नूर का तस्करा हो रहा है। चलिए आगे, दरअसल ये जो कहाँ गए बेग साहब हमको पानी पिलाइए, तो पानी पिलाइए, अब जो है 5-7 मिनट बाकी है, 5-7 मिनट बाकी है, चलिए आज अगर कम हो जाएगा ना कल उसको हम समेटेंगे, एक दिन में इसको ख़त्म कर सकते, आप लोग समझ आएंगे, आप लोग परेशान मत होइएगा, सुबह ख़त्म होगी कि नहीं, ख़त्म हो जाएगी, एक दिन में ख़त्म हो जाएगी ता साहब है ना, लेकिन ऐसे चलते रहेंगे, देखेंगे दर्द बढ़ा देंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है। अब एक सवाल किया है ना भाई, चूंकि इस्माई मुताला है तो जो सारे सिर्फ जहन को खोलना चाहते हैं कि सर अंदाज से मुताला करें, क्योंकि कुरान मजीद ऐसा बहर है जो नापा नहीं जा सकता, ऐसा लिबास है जो कभी पुराना नहीं सूखता, और इसके अजायबात कभी खत्म होने, लातफना अजायब, इसके अजायबात खत्म होने वाले नहीं है, ये तो मालूम है ना, ईमान है कि नहीं आपका, इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत है ये। अल्हम्दुलिल्लाह, बस अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह। क्या सवाल है मुनव्वर साहब का, सुना आप लोगों ने, सुना नहीं सुना, मुनव्वर साहब जोर से बोलिए ताकि सुन लें, बता सकते हैं आप लोग रात का दिन पहले क्यों किया, रोज का इब्तिदा रात से होती है, यानी यूं कहिए, रोज की इब्तिदा आपने कह दिया, अरबों के नज़दीक रात मुकद्दम है, दिन पर मुकद्दम है, समझ गए कि नहीं आप, हमेशा आप देखेंगे लैल को, वल्लैली
वल्लैली वन्नहारी, लैल को मुकद्दम किया है। आप पूरे कलाम अरब में देर डालेंगे, कलाम अरब में, कलाम अरब का मुताला करेंगे, लैल पहले आएगा। हाँ वो ठीक है, लेकिन लैल की बात हो रही है, लैल और नहार की बात। हाँ तामतिन साहब, तामतिन साहब सुनिए, इधर छोड़िए। तो लैल जो है अरबी जुबान में लैल क्या है, मुकद्दम है। अब आप यूं कहेंगे कि हमारे उर्दू में बोलते शबो रोज, शबो रोज, आप कहेंगे बल रोजो शब बोल देते हैं, रोजो शब बोल देते हैं, वो सही नहीं है, क्या बोलना चाहिए शबो। अब देखिए शबो रोज डायरी है, क्यों लैल को इन्होंने मुकद्दम रखा है। अच्छा मुनव्वर साहब बताइए, आप तरावी कब से पढ़ते हैं? शाम से चांद निकला, गोया कि रमजान शुरू, दिन से शुरू या रात से, बोलिए बस ये बात है। इस्लामी तारीख क्या है, रात से, जिसको आप कमरी कहते हैं। कमरी तारीख अरबों के यहां राज थी, और अरबों के यहां क्या है, आगाज किससे करते थे, रात से, सारे रात से करते थे। इस वजह से कुरान मजीद ने इसको पेश किया। उमर साहब एक शेर में पेश कर देता हूं, ताकि इज़ा लैलतुन हर्रमत यौमहा, शार इज़ा लैलतुन, पहले लैलतुन, लैलतुन माने रात, एक रात। देखिए दो चीजें आप समझिए, लैल है यहां यूलिजु लैल व नहार है ना, लैल और नहार, लैल के माने, लैल माने रात, और लैलतुन माने एक रात, बिल्कुल। और लैल माने ये जिन्स है, लैल जिन्स है, जब एक के लिए लाएंगे तो लैलतुन लाएंगे, लैलतुन। अच्छा लैलतुन जब लाएंगे तो लैल के साथ तो नहार आएगा, क्योंकि उसकी जिद नहार है लैल की। लैल जिन्स है, जिन्स मतलब समझ रहे हैं आप, सब उसमें शामिल, जितनी रातें सब शामिल हैं। जब एक रात आएगी, एक रात, तो उसके मुकाबले क्या लाएंगे आप बता सकते हैं उमरी साहब, क्या लाएंगे, यौम लाएंगे, यौम। नहार नहीं ला सकते, क्यों, नहार एक पर उसका इतलाक नहीं होता, एक पर इतलाक नहीं होता, वो हमेशा जमात के लिए आएगा। जब एक लाएंगे तो लैलतन व यौमन, यौमन व लैलतन, ये आप जो है पढ़ेंगे, ये अरबी जुबान का खासा है। शार इदा लैलतन हर्रमत यौम, जब रात अपने दिन को, इदा हर्रमत यौम, अपने दिन को जब जब कमजोर कर देती है, अताबाद ज़ालिका, अताबाद ज़ालिका, अताबाद इदा लैलत हर्रमत यौम, हर्रमत यौम अताबाद यौम फति, फिर दूसरा दिन आता है। तो ये चीज जो है गोया के अरबी जुबान में भी है कि पहले रात, फिर उसके बाद दिन का तज़किरा होता है, इसी जो कुरान मजीद में आता है। चलिए आगे चलिए, वो अलीम बिज़ात सुदूर, वो देखिए तो सब सब सिफात हैं उसकी, सब सिफात हैं। चलिए कुदरत, हमागिर इल्म, हमागिर कुदरत, हमागिर इल्म, हमागिर कुदरत, वो बयान हो गया है। कदीर एक ही मरतबा आया है, तो वो सब देखे, बहुत सारे सिफात आ गई है ना, अजीज भी, हकीम भी, आप देख रहे हैं हकीम भी एक ही मरतबा, अजीज भी एक मरतबा, वो सब जो है उससे वो मिलती जुलती सिफात हैं। और ये अब यहाँ का जिक्र अलीम, ये जो निज़ाम चल रहा है वो हमागिर इल्म रखता है, हमागिर इल्म रखता है, और मुनाफिकीन को समझाया जा रहा है जिस हस्ती पर तुम ईमान रखते हो वो हस्ती कैसी है, हमागिर इल्म रख, एक पैसा भी अगर तुम दोगे अल्लाह के रास्ते में तो तुम्हारा ज़ाया और बेकार नहीं जाएगा, बल्कि वो क्या करेगा, उसको देगा। और आगे सब बातें आएंगी ईमान न रखने की वजह से, अब खोलेगा, बताया हमने ये तमहीद आया, तमहीद के बाद वो तेज़ी के साथ आप चलेंगे, एकदम ये मफहूम इतना वाज़ह होता चला जाएगा। चलिए अब देखिए उसके बाद आ रहा है ये तमहीद के बाद, तमीज हो गई ना, वालिम बिदात सुदूर, तुम्हारे दिलों के राजों से वाकिफ है वो, हमागिर इल्म, हमागिर कुदरत, हमागिर इल्म, हमागिर कुदरत,
हमागीर कुदरत हमागीर इनमें के बगैर नहीं हो सकती। सी हमागीर कुदरत हमागीर इनमें नहीं तो बेकार है। तो अब कह रहा है, अब उसका तारुफ करा दिया। किसका तारुफ? यहां तक यानी आयत नंबर 6 तक तारुफ हुआ। किसका? अल्लाह ताला का तारुफ हुआ, उसकी सिफात का। सिफात कमालिया क्या है, क्या क्या उसके अंदर जमाल है, क्या क्या हमागिनियां उसके अंदर है, इन पर ईमान लाना जरूरी। अब देखिए बात आ रही है, आमिनू किन्नूस कहा जा रहा है, आमिनू बिल्लाह, ये ईमान का दावा करने। आप कहेंगे मुनाफिकीन है ना, कहेंगे नहीं मुनाफिकीन है, कहेंगे भाई आमिनू, आमनू से आमिनू कहना तो अजीब बात है ना, गोया कि नहीं कहा जा रहा है आमिनू बिल्लाह, अल्लाह पर, अल्लाह पर ईमान ला माने एतमाद। ईमान के माने क्या आते हैं? एतमाद। ईमान माने एतमाद, अल्लाह पर एतमाद करो, उसकी सिफात पर एतमाद करो। बेएतमादी है तुम्हारे अंदर, बेएतमादी है, बेएतमादी की वजह से तुम खर्च नहीं कर रहे हो, बेएतमादी की वजह से तुम जान नहीं दे रहे हो, बेएतमादी की वजह से कौल फिल्म तजाद है, बेएतमादी के तो सब बदहती कर रहे हो तुम, बेएतमादी सब तुम है। अल्लाह पर एतमाद रखो, और किस पर एतमाद करो? उसके रसूल पर एतमाद रखो। अब देखिए कह आते हैं, 10 आयत रखी थी आपने आज, 10 आयतें हैं, 10 आयतें रखी हैं आज, आज के मुताले में गालिबन 6 पढ़े, 6 हाँ तो हाँ मैं देख रहा हूँ 6 पढ़े हैं ना, ये 7वीं आयत है। चलिए चलिए, तो बदएतमादी मत करो रसूल पर, रसूल पर बदएतमादी, बदएतमादी हमने बताया था कि गज़वे उहुद के बाद ज़्यादा ये सब, सब गज़वे उहुद के बाद वाली आयत हैं, उमूमन सूरत में गज़वे उहुद के बाद नाज़िल हुई हैं। बदएतमादी गज़वे उहुद में, अब आपने देखा मुसलमानों को कुछ नुकसान हुआ, मुसलमानों को 70 सहाबा मारे गए हैं ना, उसके बाद ये प्रोपेगेंडा ज़बरदस्त शुरू हुआ। किसके खिलाफ? किसके खिलाफ प्रोपेगेंडा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ प्रोपेगेंडा जबरदस्त शुरू हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ। कहा कि ये रसूल डिक्टेटर है साहब, मुस्तबिद बिर्राय है, अपनी राय पर जम जा, हमने कहा था मदीना में अंदर रख लड़ो, याद होगा आपको तजवीज था, मत सब तजवीज आई है ना मदीना में रख, और ये ले गया हमको और गाजर मूली तब कटवा दिया उहद के मैदान में, ये हमारा खैर खा नहीं है साहब। ये सब उनके एतराजात हैं, ये किस चीज़ की दलील है कि रसूल पर एतमाद नहीं कर रहे हैं, रसूल पर एतमाद नहीं, अल्लाह पर एतमाद नहीं। तो पहले अल्लाह पर एतमाद करो और रसूल पर एतमाद करो। चलिए आगे क्या, और खर्च करो उन चीज़ों में से जिन पर उसने तुमको खलीफा बनाया। खर्च करो, तुम जो खर्च नहीं कर रहे हो न जान को न माल को, इसका मतलब क्या है? अल्लाह रसूल के साथ तुम बदएतमादी का मुजाहरा कर रहे हो। तुमने आहद किया है कि नहीं? आहद किया है ना, आहद को पूरा क्यों नहीं करते? आहद करके तुम जो है आहद तोड़ रहे हो, वह बदएतमादी का मुजाहरा। खर्च करो उसमें जिसमें अल्लाह ताला तुमको जानशीन बनाए। तुम्हारा अपना माल है क्या? तुमने क्या समझ रखा है, क्या समझ रखा है कि तुम्हारा अपना माल है? तुम्हारा अपना माल नहीं है, तुम अल्लाह ताला की तरफ से तुमको ये माल दिया गया है, तुम्हें उस माल का खलीफा है ना, मुस्तखलफीन है, तुम्हें नवाजा गया है, तुमको नवाजा गया। मुस्तखलफीन तर्जमा क्या किया है? वन फिको माजाल के मुस्तखलफीन फी फिलर्स खलीफा बनाया है, तुम उसके वो तुमको जानशीन बनाया है, तुम्हारे तसर्रुफ दिया वो। आगे वलीला मीरास समावात होता जा रहा है ना, आगे देखिए आ रहा है वो। तो तुम मीरास तुम्हारे बाप नहीं है, अल्लाह ताला के दिया हुआ है। जब अल्लाह का ताला तक दिया हुआ है, तुम्हारी जान भी अल्लाह ताला के दी हुई, तुम्हारा माल भी अल्लाह ताला के दिया हुआ है, तो फिर क्या है? एतमाद और यकीन का तो काम ये था, उसका तकाजा ये था कि तुम अल्लाह के रास्ते में अपनी जान भी खर्च करो, अपना माल भी खर्च करो, क्योंकि न माल तुम्हारा है न तुम्हारी जान तुम्हारी है, जान दी हुई उसी की थी। हक तो यह है कि हक लाई हयात, लाई हयात आए, कजा ले चली अपनी खुशी, आए ना अपनी खुशी चले, कोई अपनी खुशी से आएगा नहीं भाई, वही तो जिंदगी देने वाला वही है, मौत देने वाला वही है,
तुम्हारा क्या इसमें है। तो भाई अपनी जान को भी कुर्बान करो, अपने माल को भी कुर्बान करो। चलिए आगे इसको और खोलेगा। जो लोग तुम में से ईमान लाएंगे और माल खर्च करेंगे उनके लिए बड़ा अजर है। बड़ा अजर है। फल्लजी नामन लियादा। अब देखिए मिनकुम है, मिनकुम से मुराद कौन है? मिनकुम से मुराद जाहिर है मिनकुम से, देखो फल नामन मिनकुम, जो लोग तुम में से ईमान लाएंगे। अब तुम में से इस्तेमाल किया कौन लोग होंगे? जाहिर है जो इखलास मुमिनीन है सब ईमान यानी दावा करने वाले। तो असल जो ईमान देखो ये है फल नामन मिनकुम, और जाहिर है मिनकुम में वो लोग होंगे जो जिनके अंदर निफाक है, निफाक है। चलिए और इससे बात कदमी जिन लोगों के ईमान में होगा वो अनफकू, ईमान का तकाज़ा इन्फाक। लव मजरून बहुत बड़ा अजर होगा, बहुत बड़ा अजर होगा। ये लोग ताजिर लोग थे, ताजिर लोग थे हमेशा। इनकी जो है ताजिर लोग क्या है बाजार भाव पर नजर रखते हैं कि नहीं? हाँ, ताजिर की खसूसियत क्या है? सबसे बड़ी खसूसियत फखरुद्दीन साहब क्या है? आज जो माल ला रहे हैं खरीद कर, कल उसका, कल परसों महीना भर साल भर का अंदाजा लगा लेता है ताजिर। यही नहीं करता है ताजिर। तो भाई तुम जो है ये हाल अदुल्लुकमाला तजारतिन तुम जी कुमिना तुम बिल्ला व रसूल। तुम्हें तजारत ऐसी बताऊँ जो तुम्हें फ़ायदा पहुँचाए। भाई वो ताजिर थे, फायदा तो तुम गधे की तरह से क्यों अकल रखते हो कि घर हरी हरी घास पर तुम्हारी नज़र रखा ली? अरे मुस्तकबिल पर नज़र रखो, मुस्तकबिल को देखो। तुमको तो सिर्फ तुम मादा घास गधा सिर्फ मादे को देख रहा है ना, क्योंकि वो उसको सिर्फ पेट चाहिए। और मुस्तकबिल क्या है उसका अंदाज़ा नहीं लगा पाता, क्यों? वो मादा परस्त है। यही बात हुई ना। तो तुम भाई अजरे कबीर देगा, आज एक पैसा दोगे तो क्या होगा कल लौटाएगा। अल्लाह हकीम है ना, अल्लाह हकीम है। और खर्च कौन करेगा? जिसको अल्लाह तो हिकमत से नवाजेगा। वो मैं यूँ चल हिकमत फ़कत होती है खैरन, उसमें है देखिए इसी के ज़िम्मे में है वो। तुम समझते हो कि पैसा जा रहा है यही ना? एक आदमी देख रहा है 10 रुपया दिया 20 रुपया 10,000 20,000 तो हमारे जा रहा है, यही ना देख रहा है भाई जा रहा है। और ताजी ने कहा जा रहा है, अरे नहीं भाई ये देखो हिकमत है, तुम मुस्तकबिल नजर रखो मुस्तकबिल पर। या अगर 10,000 जा रहा है 10 लाख देगा तुमको 10, तुम अल्लाह मजरून कबीर है इसको समझो तुम। चलिए अच्छा हो गया वक्त, बहुत शुक्रिया जज़ाकुमुल्लाह फिदा खैर। देख कल इंशाल्लाह बहुत तेज़ चलेंगे, कल तेज़ चलेंगे वो इंशाल्लाह कोई बात नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप लोगों ने साथ दिया हमारा। और आप लोग मेरा ख्याल घबराए नहीं थे, घबराए नहीं माशाल्लाह सवाल करने की वजह से सब लोग जो है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला जज़ाक खैर दे आप लोगों को, सेहत व आफियत के साथ रखे और कुरान मजीद पर गौर करने की तौफीक अता फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया जज़ाकुमुल्लाह। ये भी टूट गया, देखिए ये भी टूट गया।